السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. آية نمبر 28. وإما تعرضن عنهم، يا یہ کہ آپ اعراض برتیں ان سے، یعنی جو قریبی رشتہ دار ہیں، فقراء ہیں، مساکین ہیں، جب وہ آپ کے پاس مال لینے کے لیے آئے ہیں یا مال کا مطالبہ کریں، تو آپ کے پاس اس وقت مال ان کو دینے کے لیے موجود نہ ہو، چاہے اپنی ذاتی حیثیت میں یا بیت المال میں، تو آپ ان سے اعراض کر لیں. یعنی اور ان کو مال نہ دیں، اور آپ یہ کہہ دیں لا اجیدو یا سعوتیکم انشاءاللہ. تو میں ان قریب تمہیں دوں گا جب میرے پاس صدقات زکوٰۃ وغیرہ آئیں گے، تو یہ بھی جائز. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمْ، یا یہ کہ آپ ان سے اعراض کر لیں، منہ پھیر لیں. اور یہ منہ پھیرنا ناراضگی کے معنی میں نہیں ہے کہ ناراضگی کے ساتھ منہ پھیر لیں، یعنی آپ ان سے ان کے سوال کو پورا نہ کریں. اچھا، یہ بات بھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان فرمائی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری زندگی میں کسی بھی شخص کو لا نہیں کہا. کوئی بھی آپ سے سوال کیا گیا، چاہے مال کے بارے میں، کسی چیز کے بارے میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی لا کا صیغہ استعمال نہیں کیا، بلکہ اس پر ایک قول بھی ذکر کیا جاتا ہے کہ اگر لا الہ الا اللہ یعنی کلمہ توحید نہ ہوتا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شاید لا کا استعمال ہی نہ کرے. اس میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے اقرار کے لیے آپ کو یہ کہنا تھا لا الہ الا اللہ. معنی یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آپ کے پاس کوئی شخص سوال کرنے کے لیے آتا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اگر مال ہوتا تو آپ اس کو عطا کر دیتے، اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ وعدہ کر دیتے یا کہتے کہ لا آجیدو. لا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں تمہیں دوں گا نہیں، ایسا نہیں کہا کہ اس کو واپس موڑ دیا ہو، اس کو کہا ہو کہ میں تمہیں نہیں دوں گا، بلکہ کہتے لا آجیدو، میرے پاس ہے نہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح قرآن مجید میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوے پہ جا رہے ہیں، تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو جہاد پہ جانا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس سواریاں نہیں ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا اجد ما احملکم علی، میرے پاس نہیں ہیں وہ سواریاں جن پر میں تمہیں سوار کر سکوں، یہ میرے پاس موجود ہی نہیں ہے. تو بہرحال کسی کو منع نہیں کیا، کسی کے سوال پر اس کو یہ نہیں کہا کہ میں تمہیں نہیں دوں گا. اچھا، یا آپ ان سے اعراض کر لیں، یعنی ان کے سوال کو پورا نہ کریں، ان کے سوال پر آپ خاموش ہو جائیں، ان کے مطالبہ کو پورا نہ کریں. ای المذکورین من دل قربا و ما بعدہم فلم تعطہم، پھر آپ ان کو نہ دیں، ابتغاء رحمت من ربک ترجوہا، اپنے رب کی طرف سے اس رحمت کی امید کرتے ہوئے جو جس کی آپ امید کرتے ہیں، ابتغاء تلاش کرتے ہوئے، رحمت من ربک اپنے رب کی رحمت، ترجوہا جس کی آپ امید کرتے ہیں. اچھا، وہ رحمت کیا ہے؟ لطلب رزق تنتظرہ یأتیک فتعطیہم، یعنی اس رزق کے طلب میں، اس رزق کو حاصل کرنے میں جس کا آپ انتظار کرتے ہیں، صدقات آئیں گے، مال فی آئے گا، مال غنیمت میں سے خمس آئے گا، یاتی کا جو آپ کے پاس آئے گا، فتو تی ہم، پھر آپ ان کو دے دیں گے، من ہو اس رزق میں سے، اس مال میں سے جو آپ کے پاس آئے گا. فقل لہم قولا میسورا، آپ ان کے لیے نرمی کا قول کریں، یعنی ان کو
जब आप कोई चीज नहीं दे रहे, आपके पास नहीं है, तो आपने उनके सख्ती के साथ डांटना नहीं है, बल्कि उनके साथ नरमी की बात करनी है, उनका दिल नहीं दुखाना। एक तो वो मोहताज हैं, फकीर हैं, साइल हैं, जरूरतमंद हैं, और आपके पास आए हैं, आपके पास नहीं है माल उनको देने के लिए, तो आप उनको ऐसी बात नहीं करेंगे जो उनकी उनका यानी इज्जत नफ्स को मजरू करने वाली हो, या सख्ती की बात नहीं करेंगे। इससे ये खुलुक मालूम होता है एक सखी करीम शख्स का, या मसूल अन हो का, जिससे किसी के बारे चीज के बारे में सवाल किया जाए, खास तौर पे माल के बारे में, ताउन के बारे में, किसी भी तरह की चीज के बारे में। अब या तो उसके पास वो चीज नहीं है, वो नहीं दे सकता, या फिर ये है कि जो शख्स उससे मांगने के लिए आया है, उसको यकीनी तौर पर यह ख्याल है कि ये मेरिट पे पूरा नहीं उतरता, या फिर वो मेरिट पे पूरा उतरता है लेकिन इसके अलावा और लोग हैं जो इससे भी ज्यादा मुस्तहिक हैं इस चीज के, तो वो उसका दिल दुखाने वाली बात नहीं करेगा कि मिसाल के तौर पर कोई भी सख्ती की बात कर दे। ठीक है, हाँ जी। अच्छा, कौलम मैसूरा यूसर से है ना, लय्यनन सहलन, नरम बात, आसानी वाली बात, बेअन ताईदहुम बिल एताए इन द मजी रिस्क, इस बात के साथ कि आप उनके साथ वादा करो बिल एताए देने का, इन द मजी रिस्क, जब आपके पास माल आ जाए, तो आप उनके साथ आसानी वाली बात, नरमी वाली बात करनी है, और उनको आपने आप उनके साथ वादा कर सकते हैं कि मेरे पास माल आएगा तो दूंगा, अभी मेरे पास माल नहीं है। वला तजअल यदक मगलूलतन इला उनुकिक, और ना तू और ना तू बना ले अपने हाथ को मगलूलतन, बंधा हुआ, इला उनुकिक, अपनी गर्दन के पास। यानी ये असल में इस्तियारा है इस बात से कि किसी शख्स को बेड़ियों के साथ उसकी गर्दन पर उसका हाथ बांध दिया जाए, तो वो अपने हाथ के साथ हरकत नहीं कर सकेगा, अपने हाथ के साथ कुछ खर्च नहीं कर सकता, दे नहीं सकता, किसी को माल नहीं दे सकता, अपने हाथ के साथ काम नहीं ले सकता, खाना नहीं खा सकता। तो आप अपने हाथ को अपनी गर्दन तक बंधा हुआ ना बना लें, यानी आप कंजूसी से कोई शख्स काम ना ले कि अपने हाथ को गर्दन तक बांध ले और अल्लाह के रास्ते में या अपनी जाती जरूरत में खर्च करने से रुक जाए, कंजूसी ना करे। ऐ ला तुम सिखा, यानी ना रोक ले अपने हाथ को अनिल इन्फाक की, खर्च करने से। कुल्लल मस्क, मुकम्मल तौर पर रोका हुआ हूं, बिल्कुल बंद हो गया वो हाथ, खर्च ही नहीं करता, यानी कंजूस आदमी है, अपनी जरूरत पर, अपने बीवी बच्चों की जरूरत पर, फुकारा मसाकीन अज़्ज़ा वक़ारब रिश्तेदार, और जो खैर के काम है फी सबीलिल्लाह में खर्च ही नहीं करता, अपने हाथ को उसने बंद कर लिया, रोक लिया है और खर्च करने से, तो कंजूसी की तरफ चला गया। अश्शुह वला तब सोतहा, और ना तो उसको फैला दे फिल इनफाक है, खर्च करने में, यह इसराफ की तरफ इशारा है। कुल्लल बस्त, पूरी तरह फैला दें, वही इंसान जो खर्च करे, चाहे अपने ऊपर, चाहे अपने घर वालों पर, चाहे फुकरा मसाकीन पर, तो उसको एतेदाल के साथ खर्च करना चाहिए, यानी फी सबीलिल्लाह भी खर्च करना है, अपनी जात पर भी खर्च करना है, बीवी बच्चों पर खर्च करना है, तो उसमें भी एतेदाल है। अगर कोई शख्स जहां खर्च करने की जरूरत है और उसके पास माल है वहां भी खर्च नहीं करता, तो वो शही है, कंजूस आदमी है, अल्लाह ताला की नेमतों का नाशुक्रा है, इस एतबार से कि उनसे फायदा नहीं होता। और जो शख्स इसराफ करना शुरू कर दे, ऐसे खर्च करे कि वो अपना माल जाया करने लग जाए, जहां उसने 10 रुपए खर्च करने थे वहां 30 रुपए 50 रुपए खर्च कर देता है, तो ये भी जायज नहीं है, बल्कि एतदाल। अल्लाह ताला मुसरफीन को भी पसंद नहीं करते, और अल्लाह ताला शही आदमी को जो कंजूसी करते हैं, अल्लाह ताला की नेमतों से फायदा नहीं उठाते, उनको भी अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाते। वो एक शख्स आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, परागंदा बाल थे और मैले कुचैले कपड़े थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तेरा क्या हाल है, तो उसने कहा कि भाई अल्लाह का बड़ा करम है, शुक्र है,
तो मेरे पास फला फला माल भी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का फजल तेरे ऊपर तो नजर नहीं आता। तो अच्छे कपड़े पहनो, बाबकार कपड़े पहनो, बालों को दो संवारो, तो अल्लाह का फजल, जब अल्लाह ताला तुम्हें माल देता है तो उसका फजल तुम पे नजर आना चाहिए। तो नफासत, नफीस होना, ये एक मुसलमान का वस्फ है। ये साधु संत और उसके बाद इस्लाम की तरफ इंतसाब करने वाले सूफिया, ऐसे किस्म के लोग होते हैं कि भाई जो कहते हैं कि दुनिया की लज्जतों से फायदा नहीं उठाना, तो ये मुसलमान को ये तालीम नहीं दी गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम नहीं फरमाई। फतकूदा मालूमन, फिर तू बैठ जाए मलामत किया हुआ। राजे लिल अव्वल, पहले भी मलूमन का लफ्ज गुजरा है। महसूरा यानी रोका हुआ, बंद किया हुआ। अई मुनकातियन, ऐसा जब तेरे पास माल ही नहीं रहेगा तो वो बैठ जाएगा। अब ना खाना खरीद सकता है, ना जरूरत की चीज खरीद सकता है। आज के दौर में बात करें, ना वो बिजली का बिल दे सकता है, ना वो बच्चों की फीस दे सकता है। उसने जो पैसा आया सारे का सारा उड़ा दिया। ला शय आइंदा का, कि ऐसा तू हो जाए कि बिल्कुल एक ही दफा माल खर्च करके सारा माल अपना जाया कर दे और अपने कल के लिए परसों के लिए कुछ ना रखे। अच्छा, ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है। ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है कि अगर इंसान अपना 1 माह का, 2 माह का, 6 माह का, साल के अखराजात वो अपने पास महफूज रखता है, बचत रखता है, तो ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है। क्यों? अगर 1 साल तक भी अपने माल को या इससे ज्यादा महफूज रखना शरीयत में तवक्कुल के या शरीयत में पसंदीदा ना होता तो ज़कात का निसाब ही ना होता शरीयत के। किसी भी शख्स का माल निसाब को पूछता ही नहीं, जो कमाता खर्च कर देता, जो कमाता खर्च कर देता है अगले दिन। तो ये अकल भी इसका तकाजा करती है कि एक इंसान के पास कभी बहुत अच्छा काम होता है। मिसाल के तौर पर एक किसान है, अब किसान को रोजाना कमाई नहीं होती, ताजर को रोजाना कमाई होती है, या एक डेली वेजेस पे जो काम करता है उसको रोजाना की दिहाड़ी मिलती है, या जो माहाना अपनी तनख्वाह सैलरी लेते हैं उनको भी माहाना तनख्वाह मिलती है, तो मुअय्यन है कि मिलनी ही मिलनी है। लेकिन जो एक किसान है, या वो लोग जो सीजनल काम करते हैं, सर्दी का सीजन आया तो सर्दी की प्रोडक्ट बेच ली, उसके बाद वो अगले 4 5 6 महीने वो कोई काम नहीं करेंगे। या हमारे शिमाली इलाका जात की तरफ जो लोग हैं जिनने होटल्स बनाए हुए हैं, वहां पर टूरिस्ट जाते हैं, अब उनका सीजनल काम होता है। जब वहां पर बहुत ज्यादा बर्फबारी पड़ती है तो रास्ते बंद हो जाते हैं 4 5 6 महीने तक, बिल्कुल वो सब कुछ समेट के तो अपने घरों में नीचे उतर आते हैं या पंजाब की तरफ आ जाते हैं। तो कहने का मकसद यह है कि एक किसान है, उसके पास गंदम की फसल 5 या 6 महीने के बाद आती है, और उसके बाद वो धान की या कोई और फसल लगाता है, तो उसके पास वो उसी फसल से उसने बीज भी खरीदना है, सारे काम करने हैं, कर्जा जात अदा करने हैं, और अगले 6 महीने का अपना सारा खर्च भी उसी में से रखना है। उसको रोजाना की तनख्वाह नहीं मिलती किसान को। अच्छा, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से और खुलफाए राशिदीन की सीरत से भी हमें मिलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवाज मुतहरात को और अपने घर वालों को, बनु हाशम को और अहलुल बैत को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब माल आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर की जमीनों वगैरह में से 1 साल का पूरा राशन रसूलुल्लाह सल्लम दे दिया कर। ये सही बुखारी वगैरह में ही मिल जाएगा। अच्छा, सईना उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला हो, सईना अबू बकर, वो भी जब माल आता खैबर की जुर, चूंकि जो जक़ात आएगी, सदकात आएंगे, वो एक ही दफा आएगा साल में, तो वो सारा गिन के शुमार करके, सईना अबू बकर भी ऐसे करते, सईना उमर, बाकी खुलफा भी सालाना जो अखराजात अजवाज मुतहरात को या अहले बैत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे देते, और उसके बाद बाकी बैतुल माल में फुकरा मसाकीन पर खर्च कर देते। तो इससे मालूम होता है कि अगर आप अपने खर्च के लिए 6 माह साल 2 साल का बजट बनाते हैं और अपने लिए बचत रखते हैं, आज आपके पास अच्छी जॉब मौजूद है, कल को ये जॉब जा भी सकती है, तो ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है। तो बंदा कहे भाई रिजक देने वाला तो अल्लाह है, तो ये तवक्कुल के खिलाफ नहीं है। हाँ, तवक्कुल के खिलाफ ये है कि अगर कोई बंदा वो बीमा करवाता है, वो तवक्कुल के भी खिलाफ है, वो सूद भी है, वो जुआ भी है, और वो वरासत के इस्लामी उसूलों की भी नफी करता है।
वो तवक्कुल के भी खिलाफ है, इस्लामी कवानीन के भी खिलाफ। तवक्कुल तो चलो एक जायद चीज हो गई ना, वो इस्लामी कवानीन के भी खिलाफ है, वरासत के भी खिलाफ है, जुआ भी है, सूद भी है, जू सूद और जुए दोनों का मुरक्कब है। अच्छा, इन रब्बा का, बेशक आपका रब, यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशा व यक़दिर, आपका रब वसी कर देता है जिसके लिए चाहता है रिज़्क़ को, व यक़दिर व तंग कर देता है, ये भी आजमाइश के लिए है। वला नब्लुवन्नकुम बिशय मिनल खौफ वल जुअ व नक़्सिम मिनल अमवाली वल अनफुसि वत्तमरात व बशिरिस साबिरीन। तो भाई रिज़्क़ को तंग क्यों किया, उसमें अल्लाह ताला ने आजमाइश रखी, किसी को दे के अल्लाह ने आजमाया है और किसी से ले के अल्लाह ने आजमाया। युदीकुहु लिमन यशाउ, तंग कर देता है जिसके लिए चाहता है। इन्नहु काना बिइबादिही खबीरन बसीरा, बिला शुबा वो अपने बंदू के बारे में पूरी तरह खबर रखने वाला है, पूरी तरह उनको अल्लाह ताला खूब देखने वाला है। अई आलिमन बिबवातिनिहिम व जवाहिरिहिम फयरज़ुकुहुम अला हस्बि मसालिहिहिम, बंदा अपनी मसलहत को नहीं जानता। एक शख्स है ऐसा जिसको माल न दिया गया तो उसके ईमान का खतरा पैदा हो सकता है, और सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के बाद हुनैन की गनीमतें जब तकसीम हुई तो मुअल्ला फतुल कुलूब को, जिनको शायद एक महीना हुआ था इस्लाम लाए हुए, 100 100 ऊँट दे दिए, और जो अनसार मुहाजरीन सबिकून अव्वलून थे, रसूलुल्लाह सल्लम ने उनको कुछ भी नहीं दिया या बहुत मामूली दिया। तो कहने का मकसद यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जाहरी तौर पर ऐसे किया, कुछ लोगों को रसूलुल्लाह सल्लम ने बहुत नवाजा और कुछ लोगों को रसूलुल्लाह सल्लम ने, हालांकि उनकी इस्लाम के लिए कुर्बानियां ज्यादा थी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं अता किया। अच्छा, ये सही बुखारी मुस्लिम वगैरह में, जामे तिर्मिजी में तो ये मौजूद है, किताबु ज़कात वगैरह में आप सल्लम ने फरमाया कुछ लोगों को मैं देता हूँ जिनको मैं मुनासिब समझता हूँ कि इनको देना चाहिए, कि अगर ना दिया तो इसके लिए फितना पड़ सकता है, और कुछ लोगों से मैं रोक लेता हूँ ये जानते हुए कि इसको माल मिला तो इसके लिए फतना बन जाएगा। तो ये तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है अल्लाह ताला की हिकमत के मुताबिक अमल कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला वो हकीम है, वो अदल करने वाला है, वो खबीर है, वो बसीर है। तो कितने ही ऐसे लोग आपने अपनी जिंदगी के अंदर देखे होंगे जब उनके पास बस खाने पीने का माश का गुजरान मौजूद था तो वो नेकी में आगे बढ़ चढ़ कर थे, नमाज में, रोजे में और इसी तरह इबादत में, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको नवाजा और 2 4 5 साल के अंदर वो मिलियनर बन गए। तो आप देखेंगे ना नमाज रही ना रोजा रहा, तो कई लोग इस वजह से, और कई लोग ऐसे हैं जब फकर फाका में थे तो नमाज रोजा की कोई इतनी पाबंदी नहीं थी और बस दुनिया की दौड़ धूप में ही लगे रहे, खालिक को पहचाना नहीं। अल्लाह ने उन पर फजल किया, उनकी कोई प्रॉपर्टी का काम चमक पड़ा, कोई इस तरह का काम हुआ, अल्लाह ने माल दिया, तो फिर उन लोगों ने मस्जिदें बनवाई, मदारस बनाए और वेलफेयर का काम किया, और अल्लाह के इतने करीब हो गए कि एक खालिस दीनी घराना बन गया। तो ये अल्लाह ताला खूब जानता है कि किसको दे के अल्लाह ताला ने किसके लिए ज्यादा माल किसकी मसलहत में है और कम माल किसकी मसलहत। जी अच्छा, वला तक्तुलू, अच्छा इससे पहले है। जी किसी का माइक ऑन तो नहीं, अच्छा अपना माइक का ख्याल रखा करें। वला तक्तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, ना तुम कत्ल करो अपनी औलाद को, ऐ बिल वादी, जिंदा दरगोर करने के साथ, वो जमाना जाहिलियत में इसी तरह करते थे। खशियत ऐ मखाफत, डरते हुए, इमलाक ऐ फकर, भूख से डरते हुए कि इनको खिलाएंगे कहाँ से, आबादी ज्यादा बढ़ जाएगी तो फिर मामला मुआशरे के अंदर मसाइल पैदा होंगे। तो भाई आबादी जब दुनिया के अंदर चंद हजार लोग थे उनको भी अल्लाह ताला रिस्क दे रहा था, जब लाखों हुए, फिर जब करोड़ों हुए, और जब 1 अरब आबादी थी दुनिया की, अब दुनिया के 8 अरब के करीब आबादी है, तो उससे पहले कौन खिला रहा था, अब 8 अरब आबादी हो रही है तो कौन खिला रहा है। तो ये आपका काम बहरहाल नहीं है कि आप अपनी औलाद को कत्ल करो किसी भी तरीके से, भूख के डर से, जिस तरह चाइना ने किया, जितने भी कम्युनिस्ट हैं सोशलिस्ट हैं, इनकलाबे चीन के नाम से तकरीबन 2 2.5 3 करोड़ बंदा तो मारा है, चाइना ने शायद इससे ज्यादा ही हो, एक फिगर में 6 करोड़ भी था, इस तरह लेनिन ने, स्टालिन ने,
इनकलाब रूस के नाम पे तकरीबन 2.5-3 करोड़ बंदा, उतना ही जितना फर्स्ट वर्ल्ड वार के अंदर मरा है। तो लेनिन स्टालिन ने इतना बंदा, और वो कम्युनिज्म के नाम के ऊपर के भाई बच्चे कम पैदा करो तो मुख्तलिफ किस्म की पाबंदियां लगा के मार दिया। क्यूबा में भी इसी तरह हुआ, इस तरह। तो ये आपका काम नहीं है, आप खुदाई जो है वो सिफात के हामिल ना बने। जी मुनव्वर भाई, जी साहब, सब मेरे जहन में आ रहा था अभी। यहाँ पे हमारे यूरोप में ना, मतलब तकरीबन हर मुल्क की, तकरीबन हर कोई, एक आधा शायद वो बच्चा हो जो ईस्टर्न यूरोपियन, हर मुल्क की जो है वो पॉपुलेशन कोलैप्स पे आया हुआ है। और अब इन्होंने नए नए प्रोग्राम जो है वो, जैसे पहले ज्यादा फैमिली प्लानिंग के शुरू करते थे, अब वो ये भी फैमिली प्लानिंग के ही, लेकिन ये है कि बच्चे ज़्यादा फैमिली पैदा पढ़ाने के। करें और हाँ शादियाँ करें, तो बहुत प्रमोट कर रहे हैं। चाइना जो है वो बकायदा उसने फंड जारी किया है कि जो एक से ज्यादा बच्चे पैदा करेगा उसे इतने इतना फंड देंगे, और घर वगैरह, मतलब वापस सब फिर आ रहे हैं, क्योंकि पॉपुलेशन कोलैप्स बहुत ज्यादा है। और अगर कहीं नहीं होगा तो वो मुस्लिम कंट्रीज हैं, वहां पे पॉपुलेशन कोलैप्स का इशू नहीं। यही अच्छा वजह है कहीं ने सारी ये इमिग्रेशन करनी पड़ती है ना चाहते हुए। हाँ हालांकि इस्लामोफोबिया इतना ये चाहते नहीं है यहाँ पे, हमारे इतने डिस्क्रिमिनेशन होती है, लेकिन उसके बावजूद इन्हें लेबर मिलती है, वर्कर मिलता है, स्किल्ड वर्कर मिलता है, कुछ भी मिलता है। तो वो उधर से, क्योंकि इनके पास मतलब लोग ही नहीं है, कहाँ से ये प्रोड्यूस करेंगे लेबर। आप देखें ना, चलो यूरोप को तो एक तरफ रखते हैं, अरब तो माशाल्लाह शादियां भी बहुत करते हैं और औलाद भी माशाल्लाह बहुत होती है, लेकिन बहरहाल उस इलाके की जुग्राफिया का ताल्लुक इस तरह का है कि छोटे छोटे मुल्कों में तकसीम हो गए, तो बहुत थोड़ी आबादी है। अब सऊदी अरब रकबे के एतबार से पाकिस्तान से 3 गुना बड़ा मुल्क है, जो मुझे याद पड़ता है, यानी उसका 22, 23 या 24 लाख मुरब्बा मील या किलोमीटर उसका रकबा, तो पाकिस्तान का तो 6-7 लाख से ज्यादा नहीं है। तो 3 गुना बड़ा मुल्क है, लेकिन उसकी आबादी पाकिस्तान से कुछ 6-7 गुना कम है, 5-6 गुना तो कम अज कम है। अब जो वहां पर कह लें कि फॉरनर्स हैं, जो खारजी जिनको कहते हैं, वो खारजी नहीं, तो कहने का मकसद यह है कि वतनी के मुकाबले में जो बाहर से आए हैं फॉरनर्स, उनकी तादाद बढ़ा के वो उनकी मतलब 5-6 करोड़ आबादी बनती है, वरना उनकी अपनी रियल आबादी शायद 3-3.5 करोड़ से ज्यादा नहीं है। तो जितनी भी यहाँ से लेबर जाती है वो सारी की सारी इसीलिए जाती है कि भी उनके पास अपनी लेबर मौजूद ही नहीं है। ठीक है, चाइना जी की शेख साहब, औलाद उनके हमारे पास। से भी बड़ी मिसाल जो है वो बांग्लादेश की है। वो देखें, उसका रकबा तो हमारे एक सूबे जितना भी नहीं है, और हाँ हमारी 20-22 करोड़ है, तो उनकी 16 करोड़ पे पहुंची है, मतलब हाँ ये देखें। और तकसीम, जब तकसीमें यानी पाकिस्तान से पहले, एक तो तकसीम हिंद हुआ ना, तकसीम पाकिस्तान 71 से पहले उनकी आबादी मगरबी पाकिस्तान से ज्यादा थी, जो मुझे, या कम से कम बराबर थी। ठीक है, तो बाद में उन्होंने ये मतलब ऐसी पॉलिसीज ला के अपनी आबादी को उन्होंने रिड्यूस किया है, कम किया है, ऐसे कवानीन बनाए हैं। और चाइना के अंदर तो इस तरह था 8 से 8-10 साल पहले तक, जो 70s के अंदर उन्होंने कवानीन बनाए थे कि अगर दूसरा बच्चा कोई जोड़ा पैदा कर लेता है तो ना उसका वो जिसको कहते हैं राशन कार्ड बनेगा, ना उसका बर्थ सर्टिफिकेट बनेगा, ना उसको उसका, जिस तरह हमारे यहाँ यान नादरा होता है, उसका इंदराज नहीं होगा, वो स्कूल में दाखिला नहीं ले सकेगा। यानी वो बच्चा ऐसे ही है जैसे आपका वो कहने के बास्टर बच्चे की तरह ही, वो मतलब हरामदा बच्चे ही हाँ है। जी, और दूसरे हाँ बच्चे के लिए बकायदा एप्लीकेशन होती थी। हमारे कोलीग थे कुछ चाइनीज, वो बताते थे कि एप्लीकेशन सबमिट करवाते सारा अपना ये वो शो करके, फिर अप्रूवल होती, जरूरी नहीं कि हो तो फिर दूसरा बच्चा होता। और अगर उस अप्रूवल के बगैर किसी के यहाँ ऐसा हो जाता और वो उसको मारने पे, यानी पैदाइश से पहले पहले उसको गिराने पे रजामंद ना होते तो बच्चे की पैदाइश हो जाती, तो वो सारी जिंदगी ऐसे ही है कि उस बच्चे की कोई हैसियत ही नहीं होती। जैसे किसी मुल्क के अंदर आप नाजायज शहरी के तौर पर रह रहे होते हैं जब तक आपको वहां पर राइट्स नहीं मिलते, तो ये हालत होती थी। तो मुझे बहुत ज्यादा ना इमरान खान साहब की बहुत सारी बातों से मुझे बहुत तकलीफ होती थी। खान साहब अपनी हर तकरीर के अंदर चाइना को इतना मतलब एग्जैजरेट करके पेश कर देते, मुझे इतनी तकलीफ होती थी बात सुन के। मैंने कहा भाई खान साहब दी भी कन्ना दे कच्चे ने, जेड़ा बंदा गल सुना दे खान साहब ओदे पिछे लाए ने। चाइना ने बस 30 करोड़ लोगों का, पता नहीं 60 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाला है। चाइना से ज्यादा जालिम दुनिया में अभी तक जितने भी ममालिक बशमूल अमेरिका के मौजूद हैं, चाइना से ज्यादा जालिम, रूस से ज्यादा जालिम कोई स्टेट दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करती मेरे नजर।
मतलब गैर इंसानी जितने कवानीन वहां पाए जाते हैं वो किसी और दुनिया के मुल्क में नहीं पाए जाते। लेकिन चूंकि हमारी फॉरेन पॉलिसी इस तरह की है, तो हमने तो फिर चाइना को उठा के रखना है ना जी। मतलब उनके मजहबी अकायद भी ले लें, उनके खाने पीने को ले लें, इसके अलावा वहां पर जो लेबर के कवानीन, सिविल राइट्स, हर चीज के अंदर मतलब बहुत ही ज्यादा गैर इंसानी तौर पर उनके सलूक। तो मैं कहा करता था भाई खान साहब को कोई मिसाल दे दें, कोई और मिसाल ले लें, कोई सऊदी अरब की मिसाल ले लें, कोई और किसी मोतदिल मुल्क की मिसाल ले लें। ये बार बार चाइना का तذکرہ करने की क्या जरूरत है, इतना उसको एडमायर करने की जरूरत नहीं है जी। आयशा अहमद जी उस्ताद, मतलब मुझे भी एक बात करनी थी इसी मसले में कि चाइना ने कुछ साल पहले, हजारों साल पहले, किसी जहाज में ना अपने कुछ आदमियों को ना किसी सरहद पे छोड़ दिया था। तो वो ये लतीनी अमेरिका का जो कोलंबिया मुल्क है उस पर छोड़ दिया था। तो आप देखेंगे इनके हूबहू उसी शक्ल के लोग इधर पाए जाते हैं और बहुत तादाद में पाए जाते हैं। अब तो उनका एक फिनका और उनका इस तरह की सारी चीजें बन चुकी हैं। तो वेनेजुएला में बहुत सारे चाइनीज सिर्फ इसीलिए आते हैं कि वो अपने बच्चों को की पैदाइश यहाँ पर कर सके, क्योंकि उनके मुल्क में अलाउ नहीं है। तो ये माजरा इन मुल्कों में भी है, लतीनी अमेरिका में ज्यादा है। और हम क्या बात करते हैं, ये हमारा चीफ जस्टिस गुजरा है ना, जिसको मैं कहता हूं कि मतलब कमतर इंसान था, और ये कहना चाहिए कमीना इंसान था, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको मनसब बड़ा दे दिया था। वैसे जो अब है वो उससे भी ज्यादा कमीने की इसम तफजील होगी, अकमन, ठीक है, ये पंजाबी का लफज है या उर्दू का, तो उसकी इसम तफजील होगी अकमन, ज्यादा कमीना तो अब वाला है। तो जो पहले वाला था, तो वो आपको याद होगा, यही पीटीआई के दौरे हुकूमत में वो फैमिली प्लानिंग के ऊपर एक बहुत बड़ा उन्होंने इजलास रखा था, एक तकरीब रखी थी, तो उसमें मौलवी तारक जमील साहब भी आए थे, तो उसमें भी तकरीर की थी, और चीफ जस्टिस ने उसको हेड किया था, उसकी सदारत की थी, तो उसने उसमें तकरीर भी की थी और इस तरह की बातें उसने की। तो बहरहाल ये सारे के सारे ना मगरब जदा लोग हैं, जितने भी लोग हैं, यानी हमारे यहाँ जो भी शख्स किसी पोजीशन पे जाता है तो ये मगरब के जेरे असर हैं, इनकी तालीम मगरबी रंग में रंगी हुई है, इनका मिजाज, इनकी तहजीब, इनकी सकाफत, इनके सोचने समझने की सलाहियतें, यानी मैं और आप अगर सोचते हैं ना, तो हम एक पंजाबी की हैसियत से सोचेंगे, एक पख्तून की हैसियत से सोचेंगे, और यानी हमारी सोचो फिकर कहीं ना कहीं अपनी मट्टी की जो कह लेना मिजाज, हमारी सोचो फिकर में शामिल होगा। लेकिन जो हमारी एलीट क्लास है ना, ये जब रात को इनको ख्वाब भी आता है तो मगरबी, जिसको कहते हैं ना, तहजीब के अंदर इनको ख्वाब आते हैं, यानी ये इतने मगरबी तहजीब में रंगे हुए हैं, तो ये मगरब की नकाली में इनको सब कुछ करना पड़ता है। ये समझते हैं आबादी कम कर लें तो मुल्क शाल हो जाएंगे, तो जो मुल्क अफ्रीका के मुल्क जिनकी आबादी किसी की 1 करोड़ है, किसी की 50 लाख है, किसी की 2 करोड़ है, तो वो फिर खुशहाल क्यों नहीं है? खुशहाली का सिर्फ ताल्लुक आबादी के कम होने के साथ कतन नहीं होता, बल्कि बहुत सारे ऐसे ममालिक आप ले लेंगे जिनकी आबादी बहुत ज्यादा लेकिन खुशहाल है। मिसाल के तौर पर अमेरिका है, ठीक है, उसकी 55 या 56 रियासतें हैं, लेकिन इसके बावजूद उसकी आबादी तकरीबन 45 करोड़ है, पाकिस्तान से तकरीबन डबल आबादी है, तो वो मुल्क आपको इससे ज्यादा खुशहाल नजर आएगा। तो खुशहाली का ताल्लुक, फिर आप इसी चाइना की भी मिसालें देते हैं, यानी हमारे सियासतदान, तो भाई अगर उनने 70 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाला है तो फिर इसी आबादी के साथ निकाल लिया है ना, जितनी आबादी उसकी है, तो दुनिया में 1.5 अरब आबादी, इंडिया के से भी ज्यादा आबादी उस वक्त इनके है, तो इस आबादी के साथ भी फिर कोई तरक्की कर सकता है ना? आपकी अपनी ही, जिसको कहते हैं ना, आपका अपना जूता ही हमने आपके सर के ऊपर मार दिया कि आप कहते हो आबादी कम करो तो खुशहाली पैदा हो जाएगी, उधर आप चाइना के बारे में कहते हो उसने खुशहाली दुनिया में अपने मुल्क के अंदर आवाम को खुशहाली दी है, तो फिर इसका मतलब है 1.5 अरब आबादी वाला मुल्क भी खुशहाल हो सकता है आपकी दलील के मुताबिक, ठीक है। तो बहरहाल खुदा बनने की किसी को जरूरत नहीं है, अल्लाह ताला ने कितना खूबसूरत फरमाया है, अच्छा, नहनु नर्ज़ुकुहुम व इय्याकुम, खबरदार हम तुम्हें भी रिस्क देते हैं और उनको भी रिस्क देते हैं, उनको भी रिस्क देते हैं और तुम्हें भी रिस्क देते हैं। तुम्हारा राज़े कौन था जब तुम दुनिया में आए थे, पैदा हुए थे,
क्या तुम्हें किसी ने गारंटी दी थी किसी स्टेट ने कि आपका पैदा होना से आपके रिजक का बंदोबस्त हो जाएगा? जाहिर है खुदा ताला ने ही तुम्हारी गारंटी दी थी जब माँ के शिक में मादर में 4 माह की उम्र के अंदर थे, जैसे ही बुखारी की हदीस के अंदर है। तो उस वक्त तुम्हारी गारंटी तो मालिक के कायनात ने खुद दे दी थी। अगर तुम मोमिन मुस्लिम हो और सही बुखारी की उस हदीस को मानते हो तो तुम्हारी गारंटी की रिस्क दी जा चुकी थी। इसी तरह जब तुम्हारे सुलब से और किसी औरत के बतन से एक बच्चे ने जन्म लिया तो वो अपने पैदाइश से भी पहले अपना रिस्क लेके आया है। नहनो नर्दुकुहुम वइयाकुम इयाकुम, हम उन्हें भी रिस्क देते हैं और तुम्हें भी। इन कत्लहुम काना खितअन कबीरा, बिलाशुबा उनका कत्ल करना बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है। वला तकरबु ज़िना, बदकारी के करीब ना जाओ। अब लागो मिन ला तू हो, यानी ला तकरबु ज़िना कहना ला ता तू ज़िना से ज्यादा बलीग बात है, यानी ज़िना न करो। ए ला तज़नू या ला ता तू ज़िना कहना कि ज़िना को ना आओ, बदकारी के करीब बदकारी ना करो, इससे ज्यादा बलीग क्या बात है कि बदकारी के करीब भी ना हो जाओ। वो असबाब इख्तियार ना करो, वो वसाइल इख्तियार ना करो, वो माहौल पैदा ना करो जिसकी वजह से बदकारी को रास्ता मिल सकता। तो अब लागो मिन ला तातू, ला तातू जिना कहने से ला तकरबु जिना कहना ज्यादा बलीग है, यानी उन कामों का इर्तिकाब ना करो जो बदकारी के मुकदमात बन सकते हैं। मिसाल के तौर पर अजनबी औरत के साथ खलवत इख्तियार करना, मर्द जन का इख्तलात होना और इस तरह उनका मिलना जुलना, ये सारी चीजें, और बेपर्दगी और हया का फुकदान, लिबास में कोई आपका तरीका कार हया वाला ना हो, ये सारी चीजें वो हैं जो बराह रास्त बदकारी तो नहीं है लेकिन ये बदकारी के मुकदमात हैं। तो अल्लाह ताला फरमाया ला तकरबुल ज़िना, बदकारी के करीब ना जाओ, यानी उन मुकदमात और असबाब को भी इख्तियार ना करो जो आपको बदकारी के करीब ले जाएं। इन्नहु काना फाहिशतन, बिलाशुबा वो बेहयाई है, ऐ कबीहन बहुत बुरा काम है, गंदा काम है, मसा और बुरा है, सबीलन रास्ता, यानी जो आप शहवत के लिए इख्तियार करते हो। वला तक्तुलु नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाहु इल्ला बिल हक, और ना कत्ल करो उस जान को जिसको अल्लाह ताला ने हराम किया, यानी जिसका कत्ल करना अल्लाह ने हराम किया, कोई भी मासूम जान, चाहे वो कोई भी इंसान हो जिसने कोई ऐसा जुर्म ना किया हो जिसकी वजह से उसको कत्ल किया जा सकता हो, इल्ला बिल हक मगर हक के साथ। वमन कुतिला मजलूमन, और जिसको मजलूम कत्ल किया गया, फकत जालना लि वली ही सुल्तानन, हमने उसके वली के लिए उसके वारिस के लिए एक दलील बनाई है, बुरहान बनाई है, तसल्लुतन अलल कातिल, यानी कातिल के ऊपर गलबा हमने अता किया है मकतूल के वारिस को। फला युसरिफ फिल कत्ल, पस वो कत्ल करने में हद से तजावुज ना करे। अई बे यक्तुला गैरा कातिल ही, इसराफ फिल कत्ल क्या है कि जिसने कत्ल किया है उसको छोड़कर उसके भाई को, उसके बेटे को, उसके बाप को, उसके किसी रिश्तेदार को बदले की आग में, इंतकाम की आग में, जो गैंग वार्स होती हैं उसमें इसी तरह होता है कि कत्ल किया किसी एक शख्स ने और उसके बदले में उसके भाई को मार दिया, उसके बहनोई को मार दिया, उसके दामाद को मार दिया, उसकी बेटी को, बीवी को मार दिया, बच्चे को मार दिया, अगवा कर लिया, नहीं। तो फला युसरिफ फिल कत्ल, कत्ल करने में इसराफ ना करे, अई या तजावज़िल हद्दा कि वो हद से तजावुज़ ना करे, कत्ल करने में बैं यक्तुल गैर कातिल ही, जो कातिल नहीं है उसको कत्ल करना, औ बगैर मा कुतिल बही, या ऐसी ऐसे तरीके से कत्ल करना जिसके साथ उसके मकतूल को कत्ल किया गया, यानी अगर उसको सिंपल कत्ल किया गया है गोली मार के तो ये भी कसासन उसको सिर्फ कत्ल ही कर सकता है, लेकिन इस तरह कत्ल करना कि उसके हाथ पांव काटना और मतलब गैर इंसानी सलूक करना, तो ये इसराफ फिल कत्ल जायज नहीं है। उसकी लाश का मुसला करना, उसको उसको भूखा रखना, प्यासा रखना, बांध के रखना, उसको पहले मारना, उसको आग का अजाब देना, यानी अपने इंतकाम की आग में इंसान का पागल हो जाना। भाई कत्ल किया है तो कत्ल के बदले में बंदा कत्ल हो सकता है, और वही जिसने कत्ल किया है। इन्नहु काना मंसूरा, बेशक वो मदद किया हुआ है, कौन? मकतूल का वली, कातिल को कत्ल करने में किसास लेने में मदद किया हुआ है। अच्छा, आपको पता है अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने इस आयते करीमा से ये इस्तदलाल किया है कि
जब सैयदना उस्मान कत्ल हो गए तो चूंकि उनके बनू उमैया में अकराबा के अंदर सैयदना मुआविया रजी अल्लाह तआला आते थे, तो कहते हैं मुझे ये यकीन था कि मुआविया रजी अल्लाह तआला को अल्लाह तआला ना सल्तनत तो अता करेगा, इस वजह से ये वो आयत करीमा तिलावत करते, इससे इस्तेलाल किया उनके बादशाहत का और उनके मलिक बनने का और उनके खलीफा और अमीर बनने का। जी अच्छा, ये सही सनद के साथ मौजूद है सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने बास से, वला तक़रबू माल अल यतीम, यतीम के माल के करीब ना जाओ, इल्ला बिल्लती ही आसन, हाँ मगर उस तरीके से जो आसन है, वो सूरह निसा में बयान हो चुका है, पिछले सेमेस्टर में हमने पढ़ा था कि भाई यतीम का माल अपने माल के साथ मिला के मत खाओ, उसका माल अलग रखो अपना माल अलग रखो, उसका कारोबार अलग रखो अपना कारोबार अलग रखो, उसका हिसाब किताब बिल्कुल अलग रखो, खलत मलत ना करो ताकि आपसे कुछ ज्यादती ना हो जाए, अगर आप गनी हो तो उसमें से कुछ नहीं लोगे, हाँ अगर आप फकीर हो उसके माल की हिफाजत कर रहे हो, इकट्ठा ही है कंबाइंड फैमिली सिस्टम है उसको पाल रहे हो, और उसके जो बाप कारोबार दुकान छोड़ के गया था तो अब उसका चचा है या उसका मामू है जो उसकी रखवाली करता है देख रेख करता है, तो जाहिर है वो उसकी एक तरह की मजदूरी की सूरत के अंदर अपने बच्चों का पेट पालने के लिए यतीम के माल में से आसन तरीके से खा ले, जाया करने वाला ना हो, इसराफ करने वाला ना हो, उसके माल को तबाह करने वाला ना हो कि जब वो बालिग हो तो माल बचे ही ना, जल्दी जल्दी माल को खा ले, फिर जब ये बालिग होगा तो अपना माल मांगेगा, ऐसा ना करें, अच्छे तरीके के साथ मारूफ तरीके के साथ अगर जरूरत है तो आप खा सकते हो, अगर आप गनी हो तो आप उससे बचोगे, अगर आप जरूरतमंद हो तो ठीक है जो आप उसके माल की हिफाजत कर रहे हो, उसकी निगरानी कर रहे हो, उसकी खिदमत कर रहे हो, बल्कि उसके एक मजदूर और वकील के तौर पर काम कर रहे हो, तो उतना आपके लिए खाना वैसे ही जायज है। हत्ता यब लुगा शुद्ध, यहाँ तक कि वो अपनी पुख्ता उम्र को जवानी को पहुंच जाए, माल की हिफाजत करने के काबिल हो जाए, रुश्त को पहुंच जाए, वाउफू बिल अहद और अहद को पूरा करो, इदा आहमत आहद तुमल्लाह अविन्नास, जब तुम अल्लाह से अहद करो, औफू बिल अहद के अंदर अल्लाह से किया हुआ अहद भी है, जैसे कोई नजर मान ले कोई मन्नत मान ले कि ये काम करूंगा तो अल्लाह से कोई अहद करता है, इसी तरह कोई शख्स गुनाह करता है फिर तोबा करता है तो अल्लाह के साथ अहद है ना कि आइंदा ऐसा नहीं करूंगा, या अल्लाह माफ कर दे, तो अल्लाह के साथ चाहे अहद हो चाहे बंदू के साथ अहद हो तो वो हर अहद पूरा करना चाहिए, और अल्लाह ताला के साथ किया हुआ अहद बंदू के साथ किए हुए अहद से आकादो ज्यादा ताकीद वाला है, इन्नल अहद काना मसूला, बिलाशुबह अहद के बारे में सवाल किया जाएगा क्यामत के दिन, व औफुल कैला, माप को पूरा करो, माप को होता है जो आप किसी पैमाने के अंदर किसी क्वांटिटी को पूरा करके देते हैं, यानी आपके पास एक जार है उस जार के अंदर गंदम भरते हैं जितनी गंदम उसमें आती है, जैसे आपके पास सा है टोपा होता है वो माप है, और दूसरा आगे मतलब वजन का आ जाए, वजन यह है कि जब किसी चीज को आप किसी तराजू के ऊपर तोलते हैं और उसकी आप एक कह लें कि उसका वजन कर लेते हैं, तो माप यानी कैल और वजन ये अलग अलग चीजें, औफू औफुल कैला पूरा पूरा करो, पूरा करो अलकैला माप को, यानी आप किसी चीज को बेच रहे हो तो आप उसको माप क्वांटिटी, जैसे दूध को लीटर्स के अंदर माप के दिया जाता है, पेट्रोल को जो भी लिक्विड में चीजें आती हैं इनको माप के दिया जाता है, तो आप इसका माप पूरा करो, अतिमुह हो यानी उसको पूरा करो, इदाकिल तुम जब तुम माप करो, जब किसी चीज को मापो और माप कर बेचो किसी चीज को, वजीनू वाओ आतिफा है जीनू जिन से है, वजन यजीनू उससे अमर का सिगा है जिन, तो जिना जीनू, वा वाओ अतफ का है, ये फेल का हिस्सा नहीं है, वाओ अतफ का है, और जीनू तुम वजन करो बिल किस्तासिल मुस्तकीम अई अल मीजान सवी के, बराबर तराजू के साथ, सीधे तराजू के साथ वजन करो, यानी तराजू आपका बिल्कुल बराबर हो जाना चाहिए दोनों तरफ का पलड़ा जब आप वजन करो, ये नहीं कि आप जिस तरफ आपने वो बाट रखे हुए हैं वो पलड़ा आपका भारी हो और दूसरी तरफ का पलड़ा उठा हुआ और आप किसी को कम वजन करके दे रहे हो, जालिका खैरुन व अहसनु तावीला, ये बहुत बेहतर है और अंजाम के एतबार से लौटने के एतबार से ये बेहतर है, वला तखफु और ना तू पैरवी कर मा लैस लक बिही इल्म, जिस चीज का आपको इल्म नहीं है, इन समअ वल बसर वल फुआद, बेशक कान आंखें और दिल अय अल कल्ब कुल्लु उलाइका, ये सारी की सारी चीजें कान अनहु मसूला, इनके बारे में सवाल किया जाएगा, आप अपनी यानी कानों के साथ क्या सुनते हैं और आंखों के साथ क्या देखते हैं और दिल के साथ क्या सोचते हैं और उसके मुताबिक अमल करते हैं, इन सारी चीजों के बारे में सवाल किया जाएगा,
ऐ साहिबहु, यानी कानू वाला, आंखों वाला, दिल वाला जो शख्स है उससे सवाल किया जाएगा, माजा फाल अभी, इन नेमतों के साथ उसने क्या किया। वला तमशी फिल अर्दी मराहा, और ना तू चल जमीन में अकड़ कर, ऐजा मराहिन, अकड़ वाला बनकर, बिल किबरी वल खुयालाई, तकबर के साथ और शेखी बुगारते हुए, इन कलम तखरी कल अर्दा, तू जमीन को फाड़ नहीं सकता, ऐ तिबाहा, कि तू उसमें वो दनस दनस जाए, जमीन को फाड़ दे और उसके अंदर सुरंग बना के अंदर चला जाए, हत्ता तबलुगा आखिरहा, यहाँ तक कि जमीन के अंदर ही चला जाए, बेकिबरे का आपने तकबुर और बड़ाई की वजह से। इसका माना भी बयान करूंगा, कोई बंदा कहे कि भाई जमीन में सुरंग भी हो रही है, बोरिंग भी हो रही है और जमीन के नीचे भी जा रहे हैं, तो ये उसका माना नहीं है। इसका माना बिल्कुल सादा है कि एक जमीन पर चलता हुआ इंसान जमीन को फाड़ के उसके अंदर जा सकता है, यानी उसके अंदर इतनी ताकत हो कि जमीन को खुलने का हुक्म दे और जमीन फटे और वो जमीन के एंड तक चला जाए। जमीन पर इतनी कुदरत किसी इंसान को दी गई नहीं। और इसी तरह आगे पहाड़ों का जिक्र है कि तू बुलंदी में, अपने कद में बुलंदी में पहाड़ों तक नहीं पहुंच सकता। तो कोई शख्स कहे भाई लोग तो माउंट एवरेस्ट तक पहुंच गए हैं, यानी कोई शख्स अपने फहमे फासद से ये माना लेता है, नाउज़ु बिल्लाह, कुरान में तो गलत आया है कि आप जमीन को फाड़ नहीं सकते और आप पहाड़ों की बुलंदी तक पहुंच नहीं सकते, भाई ये माना नहीं है। माना ये है कि एक शख्स, एक नॉर्मल इंसान, अपनी कुवाए जो उसकी जातियां हैं उसके साथ ना तो जमीन को फाड़ सकता है कि उसमें इतनी ताकत हो कि जमीन को फाड़े और जमीन में आखिर तक पहुंच जाए, ऐसा नहीं कर सकता। और इसी तरह कोई शख्स अपनी बुलंदी में, अपने कदावर होने में, अपने बड़ाई होने में वो पहाड़ों की बुलंदी को नहीं पहुंच सकता। पहाड़ों पर चढ़ना, पहाड़ों का सर करना इससे मुराद नहीं। वलन तबलुगल जिबाल तूला, और तो बुलंदी में, कद में पहाड़ों तक नहीं पहुंच सकता। अलमाना अन्ना कला तब लोगा हादल मबलग, यानी तू इस हद तक नहीं पहुंच सकता, तेरा एक 6 फुट 7 फुट 8 फुट का ज्यादा से ज्यादा कद है। पर कई फतख्ता लो, फिर किस चीज पे तू तकबर और बड़ाई करता है। कुल्लु दाले का, ये जितनी भी चीजें जिक्र की गई हैं, काना सैये हूँ इंदा रब्बी का मकरूहा, इनकी बुराई तेरे रब के यहाँ नापसंदीदा है। अच्छा जी, मुकदमा मुस्लिम। अब जो आगे आ रहा है ना, वो मुख्तलिफ कज़्ज़ाब रावियों के बारे में कुछ बात है, जाबिर जूफी आ जाएगा और हारिस अलावर आ जाएगा, इस तरह के लोग। तो ज़ाहिर है ये अलजर्ह व तादील का की किताब तो नहीं है मुकदमा मुस्लिम, लेकिन इनमें इशारा किया गया है, कुछ बड़े बड़े कज़्ज़ाबीन का जिक्र किया गया है, ताकि बाकी कज़्ज़ाबीन को इनके ऊपर क्यास कर लिया जाए कि इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह ने आइम्मा हदीस से, आइम्मा मुहद्दिसीन से उनके बारे में क्या मौकिफ और मनहज नकल किया है। तो वो मनहज तमसीलन जिक्र किया जा रहा है, ठीक है, और इसमें यह भी जिक्र किया जा रहा है कि भाई किस वजह, किस बंदे की हदीस किस वजह से रद्द की गई है। वो जो जो उन रवात के अंदर उयूब बयान होंगे ना, किसी के अकीदे का मसला होगा, किसी के जबत का मसला होगा, पीछे भी गुजर चुका है, कोई बंदे किसी के बंदे के बारे में जिस तरह ये बास लोगों के बारे में कहा कि ये जो है ना, जो सुलहा और मतलब जाहिद आबिद किस्म के लोग होते हैं, तो आप इनके अंदर ना झूठ की फरावानी बहुत देखेंगे। वो झूठ जानबूझ के नहीं बोलते, लेकिन उनका चूंकि ये यहाँ पर है, कहा मुस्लिमुन, इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह ने फरमाया, यजरिल कादिबु अला लिसानिहिम, ये जो जुहाद उबाद किस्म के लोग होते हैं ना, तो आबिद जाहिद, और इसमें आगे बढ़ा के फिर कह लें ममदूह माना में, चले सूफी कह लें, तो वैसे तो सूफी इस्तलाह कभी ममदूह हो ही नहीं सकती, तो बहरहाल आप ममदूह माना में बाज लोगों ने लिया है, तो वो सूफी किस्म के लोग हैं, बस ठीक है, बातें किए जा रहे हैं। लेकिन आप जब इनसे सुनेंगे ना, वो लोगों को नेकी पर उभारने के लिए नमाज के इतने फजाइल हैं, रोजे के इतने फजाइल हैं, सदकात के इतने फजाइल हैं,
तो वो झूठी बातें, जी भाई ये आया है, ये आया, फलां बुजुर्ग ने ये बयान किया, ताबी ने किसी साहबी से ये कौल आया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह रिवायत की जाता है, रिवायत का मफहूम है। अब इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ये जब वाजो नसीहत करते हैं नेकी पर उभारने के लिए, बुराइयों से मना करने के लिए, जन्नत की शोक और लालच और इश्तियाक दिलाने के लिए और जहन्नम से डराने के लिए, तो आप इनकी जबानों पर जो अक्सर बयान होता है ना, वो झूठ होता है, यानी रसूलुल्लाह से साबित नहीं होता, दीन का माखज नहीं होता। बल फरमाते हैं वला यतअम्मदून अलकादीबा, लेकिन वो जानबूझ के झूठ नहीं बोलते, यानी ये झूठ उन्होंने खुद घड़ा नहीं होता। ये साले हैं, नेक हैं, नमाजी हैं, साइम हैं, कायम हैं, हाज हैं, हुजाज हैं, लेकिन ये झूठ उन्होंने गढ़ा नहीं। बस जिस दर से बात सुनी, किसी ने सुना दी, नबी पाक की हदीस है, इन्होंने ऐसे ही बस आगे बयान करनी शुरू कर दी, क्योंकि इनका ना फन था कि रवात को देखते, इसनाद को देखते, हदीस को देखते, किताबों को देखते, ये इनका काम ही नहीं था। तो उस जमाने में भी इस तरह के लोग, वाइजीन किस्म के लोग और कुसास किस्म के लोग, किस्सा गो लोग मौजूद थे, जो लोगों को कहते थे वह नेकियां करो, बाजारों में निकल जाते थे और मतलब एक असा सा पकड़ा हुआ है, कमर झुकी हुई है, और जाके कह रहे हो लोगों मतलब नमाज पढ़ो, जिक्र करो, फलां करो, और मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे नबी ने ये फरमाया कि जो बंदा जोहर की नमाज में ये चार रखते पढ़े तो उसको ये अजर मिलेगा, ये अजर मिलेगा। अब ये उन्होंने जिधर से सुनी सुनाई आगे बयान कर रहे हैं, लेकिन ये झूठ अपने नफ्स से वो घड़ नहीं रहे। हाँ, कुछ सुलाहा ऐसे भी होंगे, जब अलजर व तादील की किताबों को आप पढ़ेंगे तो कुछ ऐसे भी थे जो हदीसें नेक भी थे और हदीसें गढ़ते थे नेकी की गरज से, नाउज बिल्ला। तो उनसे पूछा जाता, भाई आप ये हदीसें किधर से लेके आते हो? कहते कि हम लोगों को ना नेकी की तरगीब दिलाने के लिए इस तरह की बातें बयान करते हैं, ताकि लोग नमाज रोजे का जरा इस्तेमाल करें। तो कुछ ऐसे भी थे, लेकिन अक्सर जिनके बारे में ये जिक्र किया कि भाई आप सालेहीन के अंदर किसी भी चीज में उनको नहीं पाएंगे, जितना उनके अंदर झूठ ज्यादा जारी होता है। तो इमाम मुस्लिम फरमाते हैं उनकी जबानों के ऊपर जो अगर अक्सर किस्से होते हैं वो झूठे जारी होते हैं। वला यतअम्मदून अलकाज़िबा, जानबूझ के वो झूठ नहीं गढ़ते, यानी खुद से वो कज़्ज़ाब नहीं है। कज़्ज़ाब का मतलब है झूठ गढ़ने वाला, वज़्ज़ा, लेकिन वो झूठ को बयान करने वाले हैं, ठीक है, रुवातुल किज़्ब हैं। अच्छा, तो ये एक वजह हो गई कि सालेहीन की रिवायात को रद्द करने का मतलब क्या है कि भाई ज़बत फ़न हदीस उनका काम ही नहीं है, ठीक है। हाँ, हसन बसरी रहमहुल्ला जैसे लोग हों, सईद इब्न मुसैब जैसे लोग हों, और इस तरह दूसरे जो अताबी नबी रबाह जैसे लोग हों, सहाबा तो सारे ही आ गए, ताबेईन में से जो खियारुत ताबेईन है वो सारे के सारे नेक भी थे और साथ सच्चे भी थे, सिका भी थे, मामून भी थे, मोतमद भी थे, और हदीस के और फिका के और तफसीर के लुगत के इमाम भी थे। तो उनकी हदीस भी ले जाएगी और उनसे जोहद तकवा भी लिया जाएगा। قال حدثنا الفضل بن سهل قال حدثنا يزيد بن هارون قال اخبرني الخليفه بن موسى, ये मेरा खलीफा लिया था, قال دخلت على غالب بن عبيد الله فجعل يملي علي, मैं غالب بن عبيد الله पे दाखिल हुआ, उसके पास गया, वो मुझे इमला करवाने लगा, यानी हदीसें लिखवाने लगा अपने रजिस्टर से, और कहता था حدثني مكحول حدثني مكحول, فاخذه البول, उन्हें पेशाब की हाजत हुई, فقام, तो غالب بن عبيد الله उठ के गया, فنظر تو في القراصه, उसकी कापी में, उसके दफ्तर में, उसके रजिस्टर में मैंने देखा, फैजा फीहा हद्दा सनी अबान उन अनानासिन व अबान उन अनफुलाने, उसकी कापी पे, उसके रजिस्टर पे जो लिखी हुई हदीस थी, जब वो पेशाब करने के लिए गालिब बिन उबैद गया तो मैंने उस पे देखा, वहां पर तो जो संदे लिखी हुई थी वो ये थी कि मुझे अबान ने बयान किया अनस से और मुझे अबान ने बयान किया फुलां से, जबकि वो मुझे क्या लिखवा रहा है, हद्दा सनी मकबूल उन मकबूल उन मकबूल उन अनफुलान इन अनफुलान इन। अच्छा, फतरक तो हुआ कुम, तो मैंने जब उसका ये फ्रॉड देखा ना, मैं वहां से मैंने उसको छोड़ दिया और चला आया, कि भाई कापी पे कुछ लिखा है और मुझे झूठा जबानी कुछ ना कुछ और लिखा रहा है, तो इसके पास मकबूल से हदीसें हैं नहीं बयान करा। अब ये जो गालिब इन उबैद है, ये तो फ्राडिया हो गया ना, झूठा बंदा हो गया, ठीक है जी। अच्छा, काला वसमतुल हसन अबना अली अलीवानी, अच्छा, यकूल राई तो फी किताब अफान हदीसा हिशाम इन अबिल मकदाम हदीसो उमर अबन अब्दुल अजीज, मैंने हसन बिन अली अल खुलवानी से सुना, ये इमाम मुस्लिम फरमाते हैं, वो कहते हैं मैंने अफ़ान की किताब में देखा, जो उनके पास हदीसें लिखी हुई थी, हदीसा हिशाम इन हिशाम अबुल मकदाम की हदीस, कौन सी हदीस, यानी इसको हदीसा भी पढ़ सकते हैं और हदीसों भी पढ़ सकते हैं, अगर हदीसा पढ़ेंगे तो जाहिर है ये हदीसा हिशाम इन से बदल बन जाएगा,
तो फिर इसको मंसूब पढ़ेंगे, और अगर हदीथ हो पढ़ेंगे जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है, तो फिर होवा इसका मुबतदा महजूब निकालना पड़ेगा, और वो हदीस थी उमर बिन अब्दुल अजीज की हदीस। काल हिशाम उन हद्दसनी राजुलुन युकालु लहु यहया इब्न फलाने, हिशाम अबुल मिकदाम ने कहा कि मुझे एक आदमी ने बयान किया जिसका नाम यहया बिन फलान, अन मोहम्मद इब्न काबिन, वो मोहम्मद बिन काब अल कुराजी से बयान करता है। काल कुल तो अफाना, मैंने अफान को कहा, इन्नहुम यकूलूना, ये लोग कहते हैं, हिशाम उन सामियाहू अन मोहम्मद इब्न कामिन, लोग कहते हैं कि हिशाम अबुल मकदाम ने मोहम्मद बिन काब अल कुराजी से सुना है, यानी उससे समा किया है। फकाला इन्ना मबतुलिया मिन क़िबल हादल हदीस, उस वो शख्स मुबतला हो गया इस हदीस की वजह से, फितने में मुबतला हो गया इस हदीस की वजह से। काना यकूलू, पहले वो कहा करता था, हद्दसनी यहया अन मुहम्मदिन सुम्मत दआ बादु अन्नहु सामिया मिन मुहम्मद, कहते हैं पहले वो ऐसे बयान करता था कि मुझे यहया ने बयान किया, यहया मोहम्मद बिन काब से बयान करते हैं, यानी जो हिशाम अबुल मकदाम जो था वो पहले जब हदीस बयान करता था तो मोहम्मद बिन काब और अपने दरमियान यहया बिन फुलान का, जो कि मजहूल बंदा है, उसका वास्ता जिक्र करता था, मुझे एक आदमी ने, जैसे कि पहले भी आया है कि हिशाम ने बयान किया, अफान की किताब में है कि हिशाम ने बयान किया कि मुझे एक आदमी ने बयान किया जिसको यहया बिन फुलान कहते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई, अफान से पूछा कि लोग कहते हैं कि हिशाम ने मोहम्मद बिन काब अल कोराजी से समा कर रखा है, उनसे बराह रास्त हदीसें सुनी हैं। तो आगे से अफान ने मुझे कहा, रावी हैं, इमाम हैं, मुहद्दिस हैं, उन्होंने कहा कि भाई इस हदीस की वजह से, इस सनद की वजह से ये बंदा मुबतला हो गया फितने में, और झूठ में मुबतला हो गया, फितने में मुबतला हो गया, जोक में मुबतला हो गया, खलत मलत हो गया। काना यकूलो, पहले पहल जब वो सच बोलता था तो ऐसे कहता था, हद्दसनी यहया मुहम्मद, मुझे यहया ने बयान किया, यहया मोहम्मद बिन काब अल कुराजी से बयान करते हैं, यानी पहले हिशाम अबुल मकदाम ऐसे बयान करता था कि मेरे और मोहम्मद बिन काब के दरमियान एक वास्ता है, यहया मेरा उस्ताद यहया है, यहया ने मोहम्मद बिन काब अल कुराजी से सुना है, लेकिन बाद में वो क्या कहने लग गया, सुम्मत आबाद, फिर उसके बाद उसने दावा किया अन्नहू सामिया मिन मुहम्मदिन, कि वो ऐसे कहने लग गया, हद्दसनी मोहम्मद इब्न काब, फिर उसने डायरेक्ट ही बीच में से वो यहया बिन फुलान जो कि मजहूल रावी था उसने वो गिराया, और उसने सीधा सीधा डायरेक्ट कहा कि मुझे मोहम्मद बिन काब ने बयान। काल हदसनी मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला इब्ने कुहज़ाज़ा, अच्छा इस अथर से ये मालूम होता है कि या तो वो रावी तदलीस कर रहा है, यानी मैंने इसके जो क्या नाम है हिशाम अबुल मकदाम के हालात नहीं पढ़े, वैसे तो कुर्रतु आइन अल मुहताज के अंदर इथियूबी साहब ने तफसील से बयान किए हैं, लेकिन मुझे वक्त नहीं मिल सका तो मैंने वो नहीं, उसको उसका दिरासा नहीं कर सका। तो अब हिशाम अबुल मकदाम, चलो कल मैं पढ़ के आपके सामने बयान, अब या तो ये है कि बंदा सिखा हो लेकिन तदलीस करता हो, तदलीस ऐसे करता हो कि भाई वो अन मुहम्मदीन कहना शुरू कर दिया, तो फिर तो ये तदलीस हो गई, या फिर ये है कि बंदे ने झूठ बोलना शुरू कर दिया। झूठ क्या है कि वो कहता है समय तो मुहम्मदन, अगर वो अन मुहम्मदिन कहे और वैसे सिखा हो, यानी आदिल भी हो जाबित भी हो, दोनों चीजें उसके अंदर पाई जाती हो शाम अबुल मकदाम के अंदर, ये मैं इसलिए जिक्र कर रहा हूं क्योंकि मैंने उसके हालात पढ़े नहीं है। तो दो बातें हो सकती कि हिशाम या तो सिखा रावी है, तो यहया बिन फुलान से बयान किया, रावी मजहूल था, वो उसके उस्ताद मोहम्मद बिन काब से बयान करता है, मोहम्मद बिन काब और इसका तकरीबन जमाना एक होता होगा लेकिन मुलाकात नहीं हुई, तो अगर वो अन से बयान करता है और सिखा है तो ये तो हो गई तदलीस, और तदलीस शुयूख होगी कि उसने दरमियान में से एक रावी का वास्ता शेख का गिरा दिया, नहीं तदलीस शुयूख नहीं है, मैं गलती कर गया, तदलीस शुयूख तो यह है ना कि उस्ताद का नाम या उसकी कुनियत या उसका निस्बत बदल देना, तो उसने तदलीस करनी शुरू कर दी बराह रास्त, वो रावी को गिरा के बराह रास्त कहा कि अन मोहम्मद इब्ने काब, फिर तो ही तदलीस, लेकिन अगर वो कहता है हिशाम अबुल मकदाम इस तरह बयान करता है समय तो मोहम्मद अबन काबिन या हदसनी मोहम्मद अबन काबिन या अखबारा नहीं, तो फिर ये झूठा है, फिर ये कज्जाब है, ये झूठा है, ठीक है, क्योंकि फिर तो झूठ बोल रहा है, तदलीस करने वाला शख्स झूठ नहीं बोल रहा, वो कहता है कि भाई फुलां से रिवायत किया गया, मुझे फुलां से रिवायत आई है,
वो इस बात को जाहिर नहीं करता, सराहत नहीं करता कि मैंने उससे सुना है या नहीं सुना, तो लिहाजा वो झूठ नहीं बोलता। लेकिन जो कज्जाब होता है वो कहता है हद्दसा नहीं, सुना नहीं है फिर भी हद्दसा नहीं, तो ये दोनों बातें इसमें हो सकती हैं। अच्छा, दर्स के आखिर तक मैं कोशिश करूंगा कि इसके हालात को ना निकाल के तो ये दूर कर लिया जाए कैसा बंदा था। काल हद्दसनी मोहम्मद व अब्दुल्लाह इब्ने कोहजादा काल समय तो अब्दुल्लाह इब्न उस्मान अब्ना जबल था यकूल कुल तो अब्दुल्लाह इब्न मुबारक मन हादर रजुल लदी रवैत अन्हु हदीस अब्दुल्लाह इब्न अमर, ये कौन बंदा है जिससे आपने अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस की हदीस बयान की है, यौमुल फित्र यौमुल जवाइज, के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया हो कि ईद उल फितर का दिन तो इनामात का दिन है, यानी आज वो नतीजों का दिन, ठीक है। अच्छा, जायजा की जमा है ना। अच्छा, काला सुलेमान इब्न हज्जाज उनजुर मा वजा तफी यदे का मिन, तो काला सुलेमान इब्न हज्जाज मैंने अब्दुल्ला बिन मुबारक को कहा कि ये कौन बंदा है जिससे आपने अब्दुल्ला बिन अमर की हदीस बयान की योमुल फितर योमुल जवाइज काला, तो सुलेमान बिन हज्जाज ने कहा उन जोर तू देख मा वजा तफी यदे का मिन, कि तूने अपने हाथ में उसमें से अपने हाथ पर उसकी हदीस में से क्या रखा है, ये तो बंदा इस काबिल ही नहीं है, तो आप उससे ये रिवायत बयान कर, तो आपके आपके हाथ में आया क्या है उस। قال ابن قحظاظ وسمعت وهب بن زمعة يذكر عن سفيان بن عبد الملك قال عبد الله يعني ابن المبارك عبد الله ابن مبارك رحمه الله نے فرمایا رائی تو روح بن غطیف، میں نے روح بن غطیف کو دیکھا صاحب الدم قدر الدرہم۔ اچھا درہم کے برابر جو ہے نا وہ خون اس کے لگا ہوا تھا کہیں کپڑے وغیرہ پر، यही मुराद हो सकता है या जख्म था कोई। वजलस तो इलैहि मजलिसन, मैं उसके पास एक मजलिस में बैठा। फजअल तो अस्तहयी मिन अस्हाबी अन यरौनी जालिसन माहु कुरह हदीसे ही, कहते हैं मैं ना एक मजलिस में उस बंदे के पास बैठ गया या बैठना पड़ गया, या मैंने उसके हालात जानने के लिए कि लोग इसके बारे में तरह तरह की बातें करते हैं, जरा सुनो तो सही क्या कहते हैं। कहता साथ साथ मुझे हया आती, अब्दुल्ला बिन मुबारक कहते हैं मैं वो रौह बिन गुतैफ के पास बैठा एक मजलिस में, मैंने उसकी एक मजलिस अटेंड की। अच्छा, तो मतलब कहने का मतलब यह है कि एक दिन मैंने कहा चलो जेलम की एकेडमी में चले जाते हैं, लेकिन जेलम की एकेडमी में चला तो गया लेकिन मैं छुप के बैठा रहा, मेरे ऊपर कैमरा आ गया और ये बाद में वीडियो अपलोड हुई, तो लोग क्या कहेंगे, अच्छा मैं अकेडमी गया हुआ था, तो भाई जब मुझे मैं जेलम की एकेडमी में बैठा हूँ या मुनव्वर भाई जैसा शरीफ आदमी वहां पर बैठा हो तो आप लोग देख लें, तो आप हमारे बारे में क्या राय कायम करेंगे, तो हमें तो हया ही आएगी ना, हम तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, हम कहाँ गए हुए थे, ठीक है। तो ये तो कहने का मकसद ये कहता है रोह बिन गुतैफ के पास में गया और एक मजलिस उसकी अटेंड की, जेलम की एकेडमी में चला गया। अच्छा, फजाल तो वास्ता अब्दुल्ला बिन मुबारक कहते हैं तो बंदा उसकी हदीसों को मुहद्दिसीन कबूल नहीं करते थे, बंदा मुहद्दिसीन के यहाँ काबिले कबूल नहीं था, या उसके अकीदे की वजह से या उसके किसी भी किरदार की वजह से, तो मैं अपने असहाबुल हदीस मुहद्दिसीन से हया खाता था अन यरौनी जालिसन माह, कि मेरे असहाब मुहद्दिसीन उलामा मुझे उसके साथ बैठा हुआ ना देख लें, कुरहा हदीस से ही उसकी हदीस को नापसंद करते। अच्छा जी, पहले बिदत के साथ मजलस करने की भी मसला कुछ ना कुछ हल होता हुआ नजर आ रहा है, समझ आ रही बात की। हाँ जी, बातें याद रखा करें, जो मार्केट में चल रहा होता है ना स्टॉक एक्सचेंज में, जिस चीज के शेयर्स बढ़ रहे हो तो आप उसके शेयर्स जो है ना वो खरीद, या जिस चीज के शेयर गिर रहे हो ना तो उसके शेयर खरीदा करें, क्योंकि बाद में जिस चीज का शेयर गिरता है उसने एक दिन बढ़ना होता है, तो जब शेयर्स बहुत ऊपर जा रहे हो तो उस वक्त नहीं खरीदना चाहिए। तो बहरहाल आजकल स्टॉक मार्केट में क्या चल रहा है आपको उस पर नजर रखनी चाहिए, कि जो बंदा अब ये भी मालूम नहीं है वो बिदती था वो तशय्यु था उसमें खारजियत के कायद पाए जाते थे उसमें क्या था, या वो बंदा कोई किस्सा गो था क्या था, अब्दुल्ला मुबारक जैसी शख्सियत कहते हैं, अच्छा सुबहान अल्लाह, अब्दुल्ला मुबारक ऐसी हस्ती हैं, ऐसी हस्ती हैं ये किसी भी शख्स के पास बैठे हों
तो इनको देखकर कोई शख्स उन पर बुरा गुमान नहीं कर सकता, बशर्ते कि वो सच्चा मुसलमान हो उस जमाने का। लेकिन वो भी इतनी बुलंद हस्ती, इतनी जलालते इल्मी वाली हस्ती कि अब्दुल्ला बिन मुबारक जैसा उनके जमाने में कोई दूसरा शायद ना हो। यानी अपने जमाने के वो इमाम मालिक हैं, अपने जमाने के वो जोहरी हैं, अपने जमाने के वो सईद इब्न मुसैब हैं। तो उनके बारे में कौन गुमान, कि अब्दुल्ला बिन मुबारक किसी जगह बैठे होंगे तो कोई देखने वाला सच्चा मुसलमान के उसको नसीहत करने के लिए बैठे होंगे, वाज करने के लिए बैठे होंगे, समझाने के लिए बैठे होंगे, किसी दुनियावी काम के लिए आए होंगे। लेकिन वो भी कहते हैं कि भाई मशकूक लोगों का, जिनका अकीदा मशकूक हो, जिनका नजरिया मशकूक हो, जिनका मनहज मशकूक हो, तो ऐसे लोगों के पास बैठते हुए अब्दुल्ला बिन मुबारक जैसी हस्ती को हया आता है कि साहबुल हदीस ने देख लिया तो मेरे ऊपर कहीं तान ना आ जाए, मेरे बारे में बदगुमानी ना पैदा हो। जी हाँ जी, आजकल अहले बिदत के साथ बैठने और मामलात करने की वो जो स्टॉक एक्सचेंज में इस काफी ज्यादा मार्केटिंग है इसकी। हद्दसन इब्नु कुहदादा काला समेत वहबन यकूल अन सुफियान अन अब्दुल्लाह इब्न मुबारक काला बकिया तो सदूकुल लिसान। बकिया जो है सच्ची जबान वाला है, झूठा बंदा नहीं है। वलाकिन्नहु याखुदु अम्मन अकबल वादबा। बकिया बंदा तो सच्चा है, जब बोलता है तो सच बोलता है, झूठ कसदन झूठ नहीं बोलता। लेकिन ये हदीस और बात हर उस शख्स से ले लेता है जो आए और जो जाए, हर आते जाते बंदे से कबूल कर ले। पंजाबी चेदी मिसाल है ना, जिन्ने लाई गली ओदे नाली चली। ठीक है हाँ जी। बाकी या तो सदूकुल लिसान सच्ची जबान वाला है, वलाकिन्नहु याखुदु अम्मन अकबाला जो सामने से आ रहा है, वादबारा जो जा रहा है, हर आने जाने वाले बंदे से जिसको जानता है जिसको नहीं जानता, जिसके किरदार हाफजे जबत अकीदा मनहज किरदार करेक्टर मोतमद है नहीं है, मारूफ है नहीं मारूफ, मजहूल है, उसकी हालत कैसी है, कहाँ से आया है, उसके शूख कौन है, उसके साथ कौन है, उसका मनहज क्या है, उसका अकीदा क्या है, बगैर जाने बूझे। बकिया खुद तो सच्ची जबान वाला है लेकिन हर बंदे से ही ले लेता है, आने जाने हर वाले से, हर एक को सुनो, कहते हैं हर एक को सुनो, हर एक को सुनने के बारे में भी, हर एक को सुनना, हर एक से इलम लेना मुहद्दिसीन के नजदीक की ऐब वाली बात हो। काल हदसना बिन कुतई सईद काल हदसना जरीर उन। अब जरीर बिन हाजिम हो सकते हैं लेकिन ये जरीर बिन अब्दुल हमीद है, सिका रावी है। अन मुगीरा था अन शाबी आमर शाबी काल हदसनिल हारिथ अल आवर अल हमदानी। ये आ गया जी, बंदा झूठा है। हारिथ अल आवर, हारिस अच्छा, इसकी आंखों में कुछ मसला था तो उसके साथ ही मशहूर हो गया जी। बकान कज्जाबन, मुझे हारिस अलावर ने बयान किया लेकिन बंदा झूठा था, कज्जाब आदमी। हारिस अलावर याद रख लें जी रावी, कम अज कम मुकदमा मुस्लिम के अंदर इमाम मुस्लिम ने जिन रावियों को सराहत के साथ कज्जाब कहा है या अइम्मा के अकवाल नकल किए हैं तो मुकदमा सही मुस्लिम पढ़ने मुकदमा मुस्लिम पढ़ने वालों को कम अज कम हारिस अलावर जैसे इस तरह के लोगों के नाम तो याद होने चाहिए ना जिनको कज़ाब कहा हुआ है। अच्छा गालिब बिन उबैद का नाम भी याद कर ले, वो मुझे यान मकबूल आन मकबूल बयान कर रहा था वो पेशाब करने के लिए, मैंने कॉपी पे देखा तो उसमें लिखा था अबान अनानस अबान अन फुलान। ठीक है अच्छा। قال حدثنا ابو عامر عبد الله بن براد العشري قال حدثنا ابو اسامه عن مفضل عن مغيره قال سمعت الشعبي يقول حدثني الحارث العاور مجھے حارث العاور نے بیان کیا وہو یشهد انه احد الكاذبین۔ شعبی کہتے ہیں مجھے حارث العاور نے بیان کی کوئی حدیث، وہو یشهد کون، وہ حارث العاور اپنے آپ کو تو نہیں کہے گا نا، ज़मीर कहते हैं कि अकरब की तरफ लौटती है लेकिन हर वक्त अकरब की तरफ नहीं लौटती। वह होवा या शादो, और वो हारिस अल आहवर गवाही देता था कि वो काज जूतू में से, नहीं ऐसी बात नहीं। ये होवा से मुराद शाबी है क्योंकि कौल शाबी का नकल हो रहा है, शाबी ने कहा कि मैंने हारिस अल आहवर को देखा, वह होवा या शादो, और शाबी इमाम शाबी रहिमहुल्लाह गवाही देते थे अन्नहु अहदुल काज़िबीन, ये जूतू में से एक जूता है हारिस अल आहवर। अच्छा इसके झूठे होने की आगे वजह भी आ रही है ना। हाँ काल हदसना कुतैबा तुमने सईद इन काल हदसना जरीन मुगीरा तान इब्राहिम इब्राहिम नखई हो सकते हैं। काल अल कामातु
इब्राहिम अन्नखई हैं, क्योंकि ये अवसात या सिगार ताबईन में आते हैं, और अलकमा जो है वो किबार ताबईन में आते हैं। قرأت القرآن في سنتين، अलकमा ने कहा कि मैंने कुरान को 2 सालों में पढ़ा। فقال الحارث القرآن هين والوحي أشد، ये इसकी जिसको कहते हैं ना खबासत थी इस हारिस अलावर के अंदर। समझे नहीं समझे, किसी को समझ आया हो तो बताए। अलकमा कहते मैंने कुरान 2 सालों में पढ़ा, हारिस अलावर कहता है कुरान तो बड़ा आसान है, वही ज्यादा जो है ना वो सख्त चीज है। कुरान ये इसकी को दो अगर हाँ शे साहब इसकी ये इसकी बदमजहबी का सबूत है, इसने कुरान और वही को अलग करार दिया है। हाँ यानी कुछ कुछ मफहूम आपने ये तो सही कहा कि उसके बद मजहबी का दलील है। जैसे कि राफजी भी यानी कि कहते हैं ना हाँ शिया भी। बारकल्लाहु फीक व ज़ादक हिरसन व इल्म, यही बात। बंदा मजूसी मजहब का था, उसने कुरान याद करना, कुरान कौन सी बात है, आसान ही चीज है ये, बस ये हल्की चीज है कुरान। वही जो है ना ये सख्त और पुख्ता चीज है वो, और वही के अंदर महारत हासिल करना वो 2 सालों में नहीं हो सकता। मतलब उसका क्या था, वो कुरान में जो लोगों के यहाँ लिखा हुआ मौजूद है उसको हल्का और उसको हय्यन, जैसे कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि मरियम अलैहि सलाम ने फरमाया भी बच्चा मेरे यहाँ कैसा पैदा होगा, तो अल्लाह ने फरमाया ये मेरे लिए बहुत ही आसान है, ये तो कुछ भी नहीं है। तो इस तरह जकरिया अलैहि सलाम को भी कहा, तो मतलब हय्यन, ये बहुत मामूली चीज है कुरान याद करना या कुरान को पढ़ना, ये मामूली चीज है। अलवही अशद, वही कोई और चीज है। वो वही क्या है, वो जो इमाम गायब के पास है, यानी ये तो इमाम गायब के जमाने में नहीं होगा ना, इमाम गायब तो 270 या पता नहीं 279 हिजरी के अंदर, वो कहते हैं ना हसन अस्करी का बेटा, तो ये उसके राफिजी होने का और जो कुरान मजीद में तहरीफ का अकीदा रखते थे, या मुसलमानों के यहाँ जो कुरान मौजूद था उसके बारे में शक व शुबा का इजहार करते थे, ये उसकी तरफ इशारा है, उसके बद मजहब होने की तरफ। अच्छा जी, हारिस अलावर का पता चल गया कि इसको क्यों कज़्ज़ाब कह रहे हैं और झूठा क्यों कह रहे हैं, और मतलब इमाम शाफी कह रहे हैं इसका मतलब है कि ये ताबेईन के जमाने के अंदर ये बंदा मौजूद था, तो उस वक्त ही इस तरह के खबीस लोग आ गए थे, जनादिका। कल हदसनी हज्जाज इब्न शायर कल सना अहमद यान इब्न यूनुस कल सना ज़ायदा तो अनिल आमश عن إبراهيم أن الحارث قال تعلمت القرآن في 3 سنين والوحي في سنتين، أو قال الوحي في 3 سنين والقرآن في سنتين. إبراهيم النخعي، यही मुराद हो सकते हैं, إبراهيم النخعي या إبراهيم बयान करते हैं कि हारिस ने कहा कि मैंने कुरान को 3 सालों में सीख लिया, यानी कुरान को याद कर लिया, सीख लिया उसकी तफसीरें वगैरह सारा कुछ। والوحي في سنتين, और वही वही को कोई अलग चीज दे रहा है ना, वो मैंने 2 सालों में सीखी, वो अलग है। औ काला, या उसने ऐसे कहा था कि मैंने वही को 3 साल लगाए वही को सीखने में और कुरान 2 सालों में मैंने सीखा, यानी टोटल 5 साल लगे हैं, वही को अलग कर रहा है और कुरान को अलग कर रहा है। अच्छा, ये मैंने आपसे इसलिए पूछा ना कि भाई आप कहें इसमें कोई सी ऐसी बात है, भाई कुरान तो सिर्फ एक कुरान मजीद में तो अल्लाह का कलाम है, तो वही से मुराद हो सकता है वो सुन्नत नबवी ले रहा हो, तो इसलिए मैंने पूछा कि आप यानी मुतबादिरुल फहम यही जाता है कि भाई वो कह रहा है कि भाई कुरान तो 2 सालों में सीखा पढ़ा याद किया जा सकता है, लेकिन वही हदीस सुन्नतें अहकामो मसाइल तो उससे बहुत ज्यादा हैं, तो वो उसको सीखना जो है वो मुश्किल काम है, तो ये उसकी नेक नीयती नहीं थी कि कोई इससे ये मुराद दे, उसका अकीदा जो है ना वो तशय्यो वाला था। अच्छा सर मतलब मैं समझी नहीं इस बात को, जरा वजाहत करना चाहिए। मैं ये पढ़ता हूँ, अम्मा कौलुल हारिस, ये नीचे ना हाशिए में इमाम नोवी ने लिखा है, तालम वही फी सनतैन ओ फी 3 सनीन, मैंने वही को 2 या 3 सालों में सीखा। व फिर रिवायत अलुखरा अल कुरान हय्यनुन, उसने कहा अल कुरान हय्यनुन, कुरान तो बहुत आसान है बहुत हल्का है, अल वही अशद, वही जो है वो ज्यादा पुख्ता ज्यादा सख्त है इससे। फकत जकरहु मुस्लिमुन फी जुमलाते माउन किरा अल हारिस
व जुरिहा बेही। इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह ने इस बात को, ये इसका जो कोल था कि कुरान तो आसान है, वही अशद है, या वही को मैंने कुरान को अलग से 2 सालों में सीखा और वही को 3 सालों में सीखा, इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह ने, इमाम नवी कहते हैं, इसको उन बातों में जिक्र किया है जिन बातों की वजह से हारिस पर इनकार किया गया और जरा की गई हारिस पर, वह ओखिजा अलैहि, और उसका मुआखजा किया गया, फी कभी है मजहब ही, उसके मजहब के गंदा होने में, वह गुलूब ही फी तशय्युए व किज्ब ही, और तशय्यो में उसके गाली होने में, व किज्ब ही और उसके झूठे झूठ में। काल अल काजी इजाज अर्जु अन्न हादा मिन अखफ अखबार इल इहमात अल सवाब तरबाद मन अल वहिया हुना अल किताबत व मारत अल कतल काल तबी कालो। अच्छा, उन्होंने कहा कि और लिया है। अच्छा, काल अल काजी वला किन्ना, काजी ने कहा कि काजी याज कहते हैं, बाज लोगों ने कहा है कि इसकी सही तफसीर भी हो सकती है। आगे वो कहते हैं वलाकिन, लेकिन लम्मा औरफा कुबह मजहब ही, जब उसके मजहब का, उसका कबीहुल मजहब होना मालूम हो गया, व गुलुब ही फी मजहब शिया थे व दावाहुमुल वसीयत इला अली व सिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैहि मिन अल वहय व इल्म अल गैब मालम यत्तले गैरहु अलैहि बज़ामहिम। अच्छा, सी अज़न्नु बिल हारिथ फी हाजा व ज़हब बिही ज़ालिकल मज़हब। अच्छा, इमाम यानी आयशा बहन ने भी पूछा है, मतलब यह है कि वो कुरान को, कुरान मजीद को अलग तसव्वुर कर रहा था और वही को अलग कोई चीज तसव्वुर कर रहा था, और इसमें उसके तशय्यो गाली जो शिया है ना, उन वाला अकीदा था उसका, वो क्या था कि नबी करीम, जैसे शिया ये समझते हैं कि भाई एक तो वो मतलब कुरान है या जो आम लोगों के पास है, उसको आमतुन्नास कहते हैं, उसको कहते हैं आमतुन्नास इंदल आमा, ये जब आलू सुन्ना को जिक्र करते हैं ना, ये मतलब राफिजा, तो ये अपनी किताबों में ना इंदल आमा लिखते हैं, यानी बुखारी मुस्लिम की हदीस लिखेंगे ना तो वो कहेंगे इंद आमतिन्नास व इंद आम इंद आवामिन्नास, वो उसको मजहबुल आम्मा कहते हैं, आम लोगों में ये बात मरूफ है कि भाई ये हदीस है, ये कुरान है। तो एक खास लोग हैं, वो खास लोग कौन है, वो जो इमामिया और इसना अशरिया और जो तशय्यो वाले हैं, तो वो उनका ये इतकाद है कि कुछ वो बातें हैं जो आम लोगों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी सबको, और कुछ वो बातें हैं जो सीना बसीना सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीना अली रजी अल्लाह उनको वही में से दी। तो हारिस अलावर का इशारा अपने उस गंदे मजहब की तरफ था कि भाई कुरान तो तुमने 2 सालों में सीख लिया, ये तो आसान बात है, हर बंदे के पास मौजूद है, 2 गत्तों में बंद है, याद करो, सीखो, पढ़ो, किसी कारी से पढ़ो, इसकी तफसीर पढ़ो, इसके काम साहब, ये तो आसान है, वही जो है वो सीखना इससे ज्यादा सख्त है। क्यों? हर बंदे के पास वही का इलम है नहीं, क्योंकि वही का इलम चंद खास लोगों में है और वो सैयदना अली रजी अल्लाह के असहाब है, नाउज़ु बिल्ला। तो ये उसने अपने गंदे मजहब की तरफ इशारा किया कि वही, वो वही जो आम लोगों के पास नहीं है, वो सही सिर्फ सैयदना अली रजी अल्लाह के पास थी, और सैयदना अली रजी अल्लाह से सीना बसीना, वो किताबों में लिखी हुई नहीं, सीना बसीना उनसे सैयदना हसन को मिली नाउज़ु बिल्ला, फिर सैयदना हुसैन को, फिर उसके बाद जैनुल आबिदीन को, फिर मोहम्मद बाकिर को, फिर जाफर सादिक को, फिर इस तरह करते करते उनके कुछ खवास शगिर्दों तक ये है, और बाकी आम लोगों को उस वही का पता ही नहीं है। तो उस वही को हासिल करना ज्यादा सख्त है, क्योंकि उस तक पहुंचना, उस तक इलम हासिल करना आम बंदे के बस की बात ही नहीं है, आम बंदे की वहां तक पहुंच ही नहीं है, ये चंद खास लोगों में महमूद है। तो इस बात की तरफ उसने इशारा किया ना। अच्छा, आगे भाई हारिस की बात हो रही है। काल हदसनी हज्जाज इब्न शायर काल हसना अहमद वहुआ इब्न यूनुस हदसना जायदत अन मंसूरिन वल मुगीरत अन इब्राहिम अन अल हारिस उतुहिमा, इस पर झूठ की तोहमत है। काल हदसना कुतैबा इब्न सईद काल हसना जरीर अन हमजत अज़्ज़याती काल सामिया मुर्रातुल हमदानी मिन अल हारिस शैयन, मुर्रा अल हमदीन हमदानी ने हारिस अलावर से कोई चीज सुनी, यानी उसके पास आया तो उससे कुछ ऐसी मतलब चीज सुनी जो कुरान के सुन्नत के खिलाफ थी, और कोई उसने मतलब अपने बद अकीदे की कोई बात की। फकाल अलहु उकुद बिल बाब, तो मुर्रा अल हमदानी ने कहा कि भाई दरवाजे पर बैठ अभी। काल फदाखला मुर्रा, तो
मुर्रा अपने घर में दाखिल हुए, बाखाजा सईफ हसू अदर से अपनी तलवार पकड़ी। कालवा हसल हारिस बिशर। अच्छा, ये जो हारिस अलावर था ना, इसने कोई यानी खराबी महसूस की, शर यानी कोई मुझे तकलीफ और इस तरह की बात, यानी तलवार की आवाज आई होगी या इस तरह। फजाहा, वहां से भाग गया। ठीक है, तो मुर्रा अलहमदानी, वरना इसका शायद काम ही तमाम न कर देते। قال حدثني عبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن يان بن مهدي حدثنا حماد بن زيد عن ابن عون قال قال لنا ابراهيم اياكم والمغيرة بن سعيد وابا عبد الرحمن وابا عبد الرحيم فانهما كذابان। دو كذابوں کا اور ذکر ہو گیا۔ ابراہیم نے کہا کہ مغیرہ بن سعید اور ابو عبد الرحیم ان دونوں سے بچو، دور رہو ان کے حدیث سے، یہ دونوں کذاب اور جھوٹے آدمی ہیں۔ قال سنا ابو كامل ابو كامل كامل الجحدري حدثنا حماد وهو ابن زيد قال حدثنا عاصم قال كنا ناتي ابا عبد الرحمن السلامي، ہم ابو عبد الرحمن السلامی کے پاس آتے تھے، ونحن غلمت ایفاع، اچھا ہم لڑکے تھے، ایفاع بلوغت کے قریب، جوان، ای بالغون، ہم بالغ لڑکے تھے، تو ابو عبد الرحمن السلامی کے پاس آتے تھے، فکان یقول لنا، وہ ہمیں کہتے تھے، لا تجالس القصاص غیر ابی الاحوص، یہ جو قصہ گو قسم کے لوگ ہیں نا، جو کہانیاں قصے بیان کرتے رہتے ہیں، واعظ کرتے رہتے ہیں، تو ان کے پاس مت بیٹھو سوائے ابو الاحوص کے، وَإِيَّاكُمْ وَشَقِيقًا، اور شقیق سے بچو۔ قال وکان شقیق هذا یرا رأی الخوارج ولیس بأبی وائل، اچھا نے کہا کہ بھائی یہ قصہ گو جو لوگ ہیں نا، ٹھیک ہے جی، آپ سمجھ تو گئے ہوں گے نا، اشارہ تو آپ سمجھ گئے ہوں گے، ٹھیک ہے جی، ہاں جی، وہی جن کا میں اشارہ کر رہا تھا، چیف جسٹس کے خاندانی منصوبہ بندی کے مجلس میں وہ سرکار آئے تھے اور انہوں نے تقریر بھی کی تھی۔ اچھا، تو جنہوں نے ارشد ندیم کو ابھی کوئی نام شام کا چیک بھی دیا ہے، تو یہ قصہ گو لوگوں سے مت ملو، ان سے کے ساتھ مت بیٹھو، تو یہ جھوٹے قصے بیان کر کر کے کر کر کے کر کر کے آپ کو بھی وہ قصے یاد ہو جائیں گے، آپ کے ذہن پہ بھی وہ سوار ہو جائیں گے، آپ بھی اسے متاثر ہو جائیں گے، آپ کا بھی ذہن اس سے خراب ہو جائے گا، آپ بھی پھر اپنی تقریروں میں قصے کہانیاں بیان کرنے لگیں، سوائے ابو الاحوص کے۔ تو ابو الاحوص گویا کہ ان کے نزدیک ایسا آدمی ہوگا جو اگرچہ وائز ہے، قصہ گو ہے، مطلب وہ محدث اس طرح نہیں ہے، لیکن یہ اس طرح کے جھوٹے قصے بیان نہیں کرتا، یہ جو قصے بھی بیان کرتا ہے یا قرآن سے بیان کرے گا یا حدیث صحیحہ سے بیان کرے گا، جھوٹے قصہ نہیں بیان کرے گا، تو قصہ گوؤں کے قریب نہ بیٹھو اور شقیق سے بچو۔ شقیق کیا ہے؟ کہتے ہیں یہ خوارج والی رائے رکھتا تھا، خارجی عقائد رکھتا تھا، تو اس کے پاس بیٹھو گے، یہ آیات قرآنیہ کے، حدیث نبویہ کے معانی مفاہیم جو شدت پسندی والے اپنے مذہب کے مطابق ہے وہ بیان کرے گا، جو سلف صالحین نے بیان نہیں کیے، تو تمہیں بھی کہیں خارجی نہ بنا دے، تمہیں بھی شدت پسند اور تکفیری نہ کہیں بنا دے، تو تکفیریوں کے پاس نہیں بیٹھنا، اور آج کی تاریخ میں جماعت المسلمین رجسٹرڈ والوں کے پاس نہیں بیٹھنا۔ جی اچھا، بلئی صاحب ابھی وائل، وہ ابو وائل نہیں ہے۔ اچھا، قال حدثنا ابو غسان محمد بن عمرو الرازی قال سمعت جرینا یقول لقیت جابر ابن یزید الجوفیہ، یہ جابر بن جابر الجوفی اس کو کہتے ہیں، امام ابو حنیفہ کا استاد ہے، استاد اس معنی میں کہ اس سے کچھ سنا ہوا ہے، لیکن امام ابو حنیفہ سے مروی ہے، مار آئی تو اکدب من جابر الجوفی، جابر جوفی سے بڑا بڑھ کے جھوٹا انسان میں نے دیکھا ہی نہیں، یہ امام ابو حنیفہ سے مروی ہے، یہ الجر و التعدیل ابن ابی حاتم الرازی میں شاید آپ کو مل جائے گا۔ حاذا، اچھا، لقیت جابر ابن یزید الجوفیہ، یہ بھی تابعین کے زمانے میں تھا۔ اچھا یار، ایک اور اصطلاح درست کر لینا، جو شخص منافق ہوتا ہے، اب آپ میں سے کسی بھائی نے، ایک دو نے بول کے جواب دینا ہے، جو شخص عہد نبوی میں منافق تھا، ایماندار نہیں تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا اور اس کا منہج نبوی نہیں تھا، عبداللہ بن ابی جیسا بندہ، اور ظاہراً اسلام کا اقبال کیا تھا، کیا وہ صحابی ہو سکتا ہے؟ بول کے جواب دے کوئی ایک بندہ۔ ایسے محترم، اس کے دو جواب ہیں ہمارے علم کے مطابق، ادنا سے ہاں علم کے مطابق،
ये क्या है कि लुकवी एतबार से तो कहा जाएगा लहू सोबतन, उसके पास सोबत थी रसूल की सोबत, लेकिन जो इस्तलाहन सहाबी की डेफिनेशन है उस पर ये फिट नहीं आएगा, क्योंकि यानी उसमें कि शर्त ईमान है, और हाँ ईमान का मतलब अहले सुन्ना के नजदीक क्या है, कौल व तस्दीक, कौल बिल लिसान व तस्दीक बिल कल्ब, तो तस्दीक बिल कल्ब से खाली था। हाँ फिर देखें, यानी हम जब सहाबी लेते हैं, सहाबी मुराद लेते हैं, यानी आपसे पूछा जाए हज का क्या माना है, हज का माना कसद है, इरादा है, जियारत है, तो जाहिर है जियारत तो वहां मुराद नहीं है। जियारत तो बंदा मस्जिद नबी के लिए भी जाता है, लेकिन मस्जिद नबी की जियारत तो हज नहीं है ना। तो सलात का, सियाम का माना रुक जाना, जकात का माना पाक करना, तो लुगवी माना तो जब इस्तिलाहात जिक्र की जाएंगी तो रसूल का माना तो कासिद होता है, वो तो कोई भी शख्स आपके पास जो पैगाम लेके आता है, पयाम बर होता है, तो वो रसूल होता है अरबी के अंदर, और अभी उसको रसूल ही बोला जाता है। अन्न रसूल ला युक्तल, के जो सफीर होता है, कासिद होता है, उसको कत्ल नहीं किया जाता, चाहे वो किसी बड़े ही आपके दुश्मन मुल्क से भी क्यों ना आए। हाँ, जब हम बोलेंगे रसूल या नबी तो वो इस्तलाही माना में होगा, तो जाहिर है लुगवी माना तो यहाँ मुराद नहीं होगा। सिर्फ लुगवी माना इस माना के लिए होगा कि भाई सहाबी का लफ्ज साहिब से कहाँ से निकला है, तो वो लुगवी माना। तो जो शख्स ईमान नहीं लाया वो शख्स सहाबी नहीं है। तो इसी तरह जो शख्स ये एक स्टॉक मार्केट के अंदर, वो जिसको कहते हैं ना, एक प्रोडक्ट बिक रही है पिछले एक हफ्ते से, उन्हें क्या भाई बार बार ताबेईन में ये थे, ताबेईन में झूठे थे, ताबेईन में ऐसे लोग थे, ताबेईन में फलां लोग थे। मैंने कहा यार बंदे को क्या हो गया है, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर जिन लोगों का जिक्र किया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन तीन जमानों का जिक्र किया है, उनके साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तारीफ फरमाई है, तो जो इस्लाम के एतकाद के ऊपर पूरा नहीं उतरता खारजी हो गया, तो खारजी ताबेई तो नहीं है ना। जो कदरी हो गया वो ताबेई तो नहीं है इस्तलाही माना में, जो जहमी हो गया वो ताबई तो नहीं है, जो शख्स तशय्यो गाली तशय्यो गुलूब वाले तशय्यो में चला गया, जो फासिद अकायद वाला है सियासी नजरिया के अलावा, वो ताबई तो ना रहा। तो भाई आप अपनी इस्तलाहात को ही पहले दुरुस्त कर लो। भाई बार बार वो कहे जा रहे हैं भाई डॉक्टर साहब वो ताबई ऐसे थे, ताबई बाज तो ऐसे कर दे, ताबई में तो ताबईन में तो कदरिया आ गए थे, ताबईन में बहुत सारे कदरी थे, ताबईन में बहुत सारे खारजी थे। भैया आपको क्या हो गया, ताबई एक इस्तलाह है, जिस तरह सहाबी एक इस्तलाह है। सहाबी उसको कहा जाएगा जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हालते ईमान में मुलाकात की, व मात अल ईमान। इसी रात ताबई को भी उसको कहा जाएगा वसाबिकुन अव्वलून मिन अल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लजीन तबाउहुम बिएहसान, एहसान के साथ जिन्होंने पैरवी की, ईमान के साथ पैरवी की। तो जो कदरी हो गया ईमानी उसका मशकूक हो गया, जो जाहमी हो गया, जो शिया गाली हो गया, जो राफिजी हो गया, जो खारजी हो गया, तो वो तो ईमान में उस तरह रहा ही नहीं है, तो आप उसको ताबेईन में शुमार कर रहे हैं। तो फिर हाँ, तो कहते हैं अब बंदा कोई कहे जाबर जो भी ताबेईन में से था, कहा जाएगा ताबेईन के जमाने में पाया जाता था, सहाबा को देखा हुआ था, लेकिन खुद झूठा था, राफजी था, और अकीदा रजत रखता था। आगे आ जाएगा जी मुनव्वर भाई। ने ये जाबिर जौफी का जिक्र हो रहा है ना, तो उससे मुझे एक कॉल याद आ रहा है, ये मेरे ख्याल में तिर्मिजी किताब में सगीर, तब ये जुबैर अली दही मौला ने भी अपने मकालात में लिखा है कि जो क्लेम किया जाता है इमाम अबू हनीफा के बारे में कि वो ताबी हैं, तो उनका जो अपना कॉल है ना वो यही है कि हाँ, मा माराई रईत तो वाहदन आस अकज़ब मिन जाबिर जौफी वला अफजल मिन अता इब्न अबी रब्बाह, आता भी नबी रबा, ये वो बात अताब बिन अबी रबा साहबी कोई नहीं था, वो ताबी था। हाँ यानी उनसे, वो कहते हैं उनसे अफजल आदमी मैंने देखा ही नहीं है, तो सहाबी तो बिल जी इत्तेफाक ताबी से अफजल होता है, तो ये भी दलील है उनके ताबी ना होने की ना, उनके अपने कौल से। जी चलिए और ये बात उनका अपना कॉल है, बाकी ये जो खींचतान के कहते हैं वो उनके अपने अकवाल ही नहीं है, फलाने कहा कि उसने उसको देखा, फलाने कहा उसने उसको देखा, लेकिन ये उनका अपना कॉल है और ये सही साबित है। और असल में यही है कि अहले सुन्ना और अहले राय का जो फर्क है ना, ये लड़के इमामों ने कर दिया। कहने का मकसद यह है भाई, अब कोई कहे जाबर जोफी, यार आप अल जरह व तादील की किताबें पढ़ लो यार जाके, हो सकता है किसी ने तबका या जमाना के एक होने की वजह से किसी ने लिख दिया जाए मिनत ताबेईन,
लेकिन मैंने तो नहीं पढ़ा। ताबेईन की इस्तेलाह मुहद्दिसीन उस शख्स के लिए इस्तेमाल करते हैं जो यानी बिदते मुकफ़रा का कम अज कम इर्तिकाब करने वाला ना हो, उसके लिए ताबेई बोलते हैं। अब कदरी है भाई, कदरी तो मजूस व हाजिल उम्मा है, कदरी ने तो अल्लाह ताला के इल्म का इनकार कर दिया, उससे बड़ा कुफर करने वाला कौन है। जहमिया ने अल्लाह ताला की सिफात का इनकार ही कर दिया है, उससे बड़ा कुफर किसने किया है। मुतज़िला उनसे शिद्दत में कम है, लेकिन सारे कायद उनके भी जहमिया से ही मुस्तार हैं, वो उनमें जरा इल्मुल कलाम और फलसफा ज्यादा आ गया था। अच्छा, फिर उसके बाद ये राफिजा हैं। पर राफिजा तो वो कल मेरे पास हफ्ता और इतवार का जब दिन होता है ना, कहीं जाना नहीं होता, तो मैं शेखुल इस्लाम ने तैमिया की मिनहाज सुन्नत नबविया की कोशिश करता हूँ कि हर संडे वीकेंड पे ना उसकी आधी जिल्द कम अज कम पढ़ने की कोशिश करूँ। तो उसके 200-300 सफात मैंने दूसरी जिल्द के पढ़े हैं कल, तो सुबहान अल्लाह क्या बात है। आज मेरा दिल वैसे ये कर रहा था कि मैं ना वो किताब खोलूं जो मैंने पढ़ा है ना, उस पर आशीर गए वो ही आज पढ़ा दूं, क्योंकि आज बड़े बंदू का जिक्र आया ना, वो ऊपर हारिस अलावर का भी जिक्र है, जाफर अल जोफी का जिक्र है, और इनके कायद ऐसे थे। तो मतलब शेखुल इस्लाम ने तैमिया ने बात को फैलाते हुए कहा है कि जहमिया बड़े जाल हैं, मुजिल हैं, गुमराह हैं, ऐसे वैसे हैं, लेकिन आज आके नतीजा निकालते हैं इनके कायद जिक्र करके, तुम तो उनसे भी ज्यादा, मोतजिला से भी ज्यादा, खारजियों से भी ज्यादा और जहमिया से भी ज्यादा, उनसे भी ज्यादा तुम गए गुजरे हो राफिजा, क्योंकि इनके कायद उनसे भी ज्यादा फासिद हैं। बंदा मतलब अब कि कोई राफजी हो, कुरान की तहरीफ का ख्याल रखने वाला हो, सलफ को बुरा भला कहने वाला हो और सहाबा की तकफीर करने वाला हो, तो जुबैर साहब कहेंगे ये ताबईन में से था ना। माशाल्लाह जी, पता नहीं आपने किस मदरसे में तालीम हासिल की है, मतलब आप कम अज कम तकरीब तहजीब को ही पढ़ लेते भाई। उमर अल मोहम्मद उमर अल वाकदी को कोई कहेगा मिनल मुहद्दिसीन, अस्तगफिरुल्लाह। क्या भाई, ताबईन जैसे सहाबी एक इस्तलाह है, इस तरह ताबईन भी एक इस्तलाह है। ये नेकोकार अहलु सुन्ना सहीहुल अकीदा लोगों पर बोला जाता है। तो जो शख्स राफजी है, जो शख्स शिया गाली है, जो शख्स कदरी है, जो शख्स जहमी है, उसको ताबेईन का कभी टाइटल मुहद्दिसीन ने नहीं दिया। तो ताबेईन के जमाने में होने की वजह से, फिर तो आप नाउजुबिल्ला सहाबा के जमाने में होने की वजह से अब्दुल्ला बिन उबई को भी सहाबी कह देंगे किसी दिन, जुबैर साहब कह देंगे किसी दिन। बहरहाल इतनी बड़ी जहालत की तो हमें उनसे उम्मीद नहीं है, लेकिन कुछ भी हो सकता है कि स्टॉक मार्केट ऊपर जा रही। जी अब्दशकूर साहब, अच्छा ये मुझे ना इसका कॉल पाड़ लेने दे, मेरे मैं अब्दुशकूर साहब आपका सवाल लेते। अच्छा, जरीर कहते हैं लकी तो जाबिरन, मैं जाबिर बिन यजीद अल जोफी से मिला, फलम अक्तुब अनहु, मैंने उससे कुछ लिखा नहीं है, मिला लिखा नहीं है उससे। कान युमिनु बिर्रजअते, ये अकीदा रजत रखता है, अकीदा रजत रखता है। तो भाई बात समझ गए आप, कहने का मतलब ये है कि ये अकीदा रजत पहली सदी हिजरी के आखिर में या दूसरी सदी हिजरी के शुरू में ही ये अकीदा रजत आ चुका हुआ था। ये नहीं कि राफिजा कोई 200-300 साल के बाद आए हैं, ये अकीदा रजत उस वक्त इनका आ चुका हुआ था, वो अब्दुल्ला बिन सबा के फैलाए हुए सारे अकायद है ना। अच्छा, तो हसन अल फुलवानी कहते हैं यहया बिन आदम ने मिस्र ने मिसार कहते हैं हदसना जाबिर इब्न यजीद, कब्र में यजीद से हमने हदीस ली है, कबला युहदिस मा हदस, उससे पहले उस वो बिदत का इर्तकाब करे जो उसने किया, यानी बिदत का कौल करे। बिदत का कौल वही है तशय्यो वाला, राफिजा वाला, रजत वाला, और जो मतलब जिस तरह के उसके अकायद नजर आ रहे हैं। अच्छा आगे भी पढ़ लेता हूँ, उसके बाद ना फिर ये जाबर जोफी का बाब मुकम्मल तो नहीं होगा, इसमें आगे सारा इसी के बारे में आ रहा है। अच्छा, हदसनी सलामत बिन शबीब इन कारसना हुमैदी कारसना सुफियान कान नासो यहमलून अन जाबिरिन कबला युधेरा माधर। अच्छा, पहले पहल लोग सुफियान कहते हैं, पहले पहल लोग उससे इलम उठाते थे जाबिर जोफी से, कबला युधेरा माज, उसके अपने अकीदे फासिद अकीदे जो कि रजत वगैरह वगैरह अकीदा था और सबाई अकीदे के इजहार से पहले उससे लोग इलम लेते। जब उसने इजहार किया फलम माजहारा माजहारा, जब उसने जाहिर कर दिया जो उसने जाहिर किया, या रजत वगैरह और इस तरह की चीजें,
इत्तहामहुन इत्तहामहुन नासु फी हदीस, लोगों ने उसकी हदीस में भी उसको मुत्तहम बना दिया, तोहमत लगाई कि हदीसों में भी झूठ बोलता है। व तारा कहू बाज उन नास, बाज लोगों ने उसको तर्क कर दिया। फकील लहू व मा अजहारा, तो पूछा गया सुफियान, ये सुफियान सोरी हो सकते हैं या सुफियान बिन उयैना, तो उनसे पूछा गया कि भाई क्या उसने जाहिर किया जिसके बाद उसकी हदीसें भी छोड़ दी और उसको मुत्तहम कह दिया हदीस में। काला अल ईमान बिर रजअते, ये रजत का अकीदा रखता था। अब रजत का अकीदा क्या है? रजत का अकीदा ये है, ये नीचे इन्होंने लिखा भी है। अच्छा जी, वैसे तो मेरे इलम में है लेकिन मैं चाहता था यहीं से पढ़ के सुना दूं। पिछले सफ़े में होगा कि ना, इनका ये कायद में से है कि ये काजी अय्याज ने लिखा है, ये यहाँ से। काल अल काजी अय्याज रहिमहुल्लाह व हुकिया फी हादिहि रजअति अल्लती कान युमिनु बिहा जाबिरुन अल कसर, यानी इसको अरिजआ कहते हैं ऐदन, यानी अरजआ भी पढ़ते हैं अरिजआ भी कहते हैं। व माना ईमान ही बे रज आते, और जाबर जो फी के रजात के साथ ईमान लाने का माना यह काजी यास कहते हैं। हुआ मा तकूलहु राफिजा, तो जो रवाफिज कहते हैं। व ताकिदहु बे जोम हल बातिले, और अपने बातिल जोम के साथ, गुमान के साथ इतकाद रखते हैं। अन्न अली करम अल्लाह वजहहु फिस सहाबी, के अली रजी अल्लाह तआला बादलों में है, यानी आसमान पर उठा लिए गए हैं। फला नखरुजु, हम नहीं निकलेंगे, यानी खुरूज वगैरह नहीं करेंगे, यानी माँ में यखरुजु मिन वलदी, अली रजी अल्लाह की औलाद में से जो कोई खुरूज करेगा निकलेगा, हम उसके साथ नहीं निकलेंगे। हत्ता युनादिया मिन समाए, यहाँ तक कि वो अली रजी अल्लाह तआला आसमान से पुकार लगाएं, अना अख उखरुजु माहू, कि वो पुकार दें जब उनकी तरफ से आसमान, वो आसमानों पे हैं, जब आसमान से वो पुकार लगाएंगे के निकलो मेरी इस औलाद या मेरे इस यानी पोते पड़पोते वगैरह के साथ, और हुकूमत का तख्ता पलट दो और सब कुछ अपने हाथ में कर लो, तब तक हम नहीं करेंगे। वहाजा नौ मिन अबातिलहिम व अजीम मिन जहालातिहिम उल्लाइकते बे अदहालिहिम उस्सखीफते व उकूलहिम उल्वाहियते, ये उनके बातिल बातों में से है, और उनके जहनों के, उनके पुरपस्त जहनों के लायक जहालतों में से है, और उनके मतलब परले दर्जे की अक्लों का इस पे तकाजा है। तो बहरहाल ये उनका अकीदा था। अच्छा, अकीदा रजत दो तरह से बयान किया जाता है, एक तो जैसे काजी याज ने बयान किया, दूसरा ये है कि वो कहते हैं जब इमाम महदी आएंगे ना, जिनको वो इमाम महदी, 12वां इमाम, गायब इमाम जिसको कहते हैं, इमाम मुंतजर भी कहते हैं, और वो कहते हैं जब आएंगे ना तो वो मुर्दों को कब्रों से जिंदा करेंगे, तो जालिमों को भी जिंदा करेंगे, नाउज़ बिल्ला। उनका इशारा अबू बकर उमर और हफ्सा इशारा रदी अल्लाह ताला अन्हुम की तरफ होता है। वलान अल्लाह और राफिदता अलामा तकूलून, तो ये उनका ये कौल है, तो वो कहते हैं कि वो उनको भी जिंदा करेंगे, और इसी तरह जो मजलूमीन थे वो उनको भी वापस लौटाएंगे, फिर जालिमों से, यानी उनका इशारा शेखैन और खुलफाए सलासा की तरफ, खास तौर पर तो सहाबा, बाकी सारे सलफ सालेहीन, तो उनको उठाएंगे, तो जालिमों को सजा देंगे, मजलूमों को बदला लेकर देंगे, और इस तरह हर जालिम को उसका हद लगाएंगे, और इस तरह की चीजें वो कहते हैं। तो ये अकीदा रजत है, गंदा तरीन अकीदा है और बेवकूफाना बात है। इस तरह की बेवकूफाना बात शायद ही किसी ने दुनिया के अंदर कही हो, जैसी ये कहते हैं। पर इस पर इंशाल्लाह एक डिटेल लेक्चर जो है ना, दो तीन हम इसी सेमेस्टर में ना, शेखुल इस्लाम ने तैमिया की मिनहाजु सुन्नत नबविया से ना, मैं कुछ अबवाब सेलेक्ट करके रख लूंगा, तो उनको हम सबकन पढ़ेंगे इंशाल्लाह। जी अब्दुशकूर साहब, आपका सवाल। सर, मेरा एक सवाल सवाल तो यही थे, रज जो था ये हाँ क्या हाँ अकीदा है। और एक वो जोफा जोफी, वो कौन सा इलाका, इलाका है या कबीला है? जोफा है, नहीं, जोफा एक इलाके का नाम है, वो सही बुखारी वगैरह में हदीस है ना। अब उसका सही जोग्राफिया तो मुझे मालूम नहीं है, ये वो लगता है कि इधर, जहाँ हाँ कहा था बुखार ले जाए वहां मदीने हाँ वाले का। वो हदीस है। हाँ, वहां पर उस वक्त कुफार वगैरह थे, और यहूद कुफार इस तरह के,
मजूसी मुशरकीन वगैरह थे, तो रसूल अल्लाह ने फरमाया मदीना से इस बुखार को जुफा मिले, तो ये वो जुफा इलाका है उसकी वजह नस्बत है, तो इस वजह से इसको जाबिर जुफी कहते हैं, जाबिर बिन यजीद जुफी। हाँ जी, अब देखे ना ये जो बिदातें हैं, ये तशय्यो यानी गाली तशय्यो होना, राफिजा की ये जो बिदत है, ये तो मतलब ताबेईन के अहद में, यानी क्या ताबेईन में बिदतें आम हो गई, ताबेईन के दौर में ऐसे लोग आ गए थे। तो भाई आप कहेंगे भाई आलू सुन्ना ने, आजकल कहते हैं जी भाई फिरका वरियत बहुत हो गई जी, आहलू सुन्ना ये अपने अपने टाइटल रख ली, फुलां कर ली। भाई उस दौर के अंदर मुहद्दिसीन आहलू सुन्ना ने ये नाम रखा ताकि हम तशय्यों से और शिया गालियों से, इमामिया से, इसनाशरियों से, उसके बाद ये इस्माइलिया से, बातनिया से, जहमिया से, मोताजिला से, मुर्जिया से, इन सब से हमारा इम्तियाज हो जाए खवारिज वगैरह से, कि ना हम खवारिज की तरह हैं तकफीर करने में, ना हम रवाफिस की तरह हैं ये गंदे अकायद कुरान के बारे में, रजत के बारे में, उसके बाद सलफ के बारे में, सहाबा के बारे में, या कुरान के बारे में, या अल्लाह के बारे में बदा का अकीदा रखना, या इसमत का अकीदा, ना हम उस माना के अंदर को राफजी हैं, और ना हम अहले बैत की शान में गुलूक करने वाले हैं, और ना हम नवासिब में से हैं कि तनकीस करने वाले हों, और इसी तरह हम खारजियों की तरह तकफीरी भी नहीं हैं, शिद्दत पसंद भी नहीं है, हर एक का कत्ल भी और खून भी हलाल नहीं समझते, ना जहमिया की तरह अल्लाह की सिफात का इनकार करने वाले हैं, ना मोतजिला की तरह अकल परस्त हैं, और ना ही हम मुर्जिया की तरह ईमान को, आमाल को ईमान से खारिज करार देने वाले हैं, और ना ही हम कदरिया की तरह तकदीर का इनकार करने वाले हैं, और ना जहमिया जबरिया की तरह बंदे को तकदीर के ऊपर मजबूरे महज मानने वाले हैं कि इंसान का कोई इख्तियार ही नहीं है। ये सारी जितनी भी अकदी बहसें शुरू हुई, चाहे उनका ताल्लुक अकल के साथ था, चाहे अमाल के साथ था, तो इन सब के अंदर अहलु सुन्ना वाल जमात मुमताज थे, सहाबा के दौर में भी, ताबेईन के दौर में भी, अतबाउ ताबेईन के दौर में भी, और आज तक मुमताज हैं। हम जहमी नहीं हैं, हम सिफात के बारे में जहमी नहीं हैं, मोताजिला अकल परस्ती में और गैबियात के बारे में मोताजिली नहीं हैं, हम ईमान की तारीफ के बारे में ना मुर्जिया हैं और ना ही खारजी हैं, यानी कबीरा गुनाह के मुर्तकिब को काफिर मुखल्लद की नार नहीं समझते, ना तकफीर करते हैं, ना हुक्काम की तकफीर करते हैं उस माना के अंदर के उनके जुल्म वगैरह की वजह से, और ना ही हर हर बात पे खुरूज और बगावत करने के कायल हैं, ना हम रवाफिज वाले वो अकीदे रखते हैं जो उम्मत से ही बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो आज के हद में ना हम कबूरी हैं और ना हम ऐसे हैं, तो हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्ना है, बस हमारा यही टाइटल है, और इसी टाइटल को लेके हम तमाम जो फिरके बातिला हैं उनसे अपना दामन बचा के, अपनी पहचान को बाकी रख के अल्लाह ताला की बारगाह में पेश हो जाएंगे, और अल्लाह के सामने वो अकीदा, वो अमल, वो दीन अल्लाह की बारगाह में पेश कर देंगे, अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। हमारे अमल में कोताही हो सकती है, लेकिन हमारा अकीदा हम कोशिश करते हैं वही हो जो कुरान से मिले, जो सुन्नत से मिले, जो सहाबा से मिले, जो ताबेईन से मिले, जो अतबाउ ताबेईन से मिले, और उसका जो तसलसल आज तक चल रहा है, हम उसी अकीदे को लेके अल्लाह के सामने पेश हो जाएंगे। हम रवाफिस से बरी हैं, हम नवासिब से बरी हैं, मुर्जिया से बरी हैं, मोताजिला से बरी हैं, और जहमिया से बरी हैं, खवारिज से बरी हैं, जितने भी ये सारे कबूरिया से हम बरी हैं, इन सब से अल्लाह के फजल से हम बरी हैं, अल्लाह का शुक्र। और ऐसे ही थे हमारे सलफ भी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, अच्छा इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहिमहुल्ला बाब नंबर 6 कायम करते हैं कि भाई ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देने का माना तफसीर क्या है। इस बाब में वो ये बयान करते हैं अल्लाह और बंदू के दरमियान ये नेक लोग हूँ, औलिया हूँ, अंबिया हूँ, शुहादा हूँ, मलाइका हूँ, इनको वसीला बनाना इस तरह से कि इनसे अपनी हाजात तलब करना, तवस्सुल तलब करना कि ये अल्लाह ताला तक आपकी बात पहुंचाएंगे, या इनके सामने अपनी हाजात को रखना, या इनके लिए
मनते मुरादें वगैरह करना। तो ये जो मन जाला बैन अल्लाह व बैनहू वसाइता यदउहुम, जो शख्स अपने और अल्लाह के दरमियान ये मखलूक मखलूक में से फरिश्तों को, औलिया को, सुलहा को, अम्बिया को वसीले बनाता है, उनको वसाइल बनाता है और कहता है कि मैं इन तक अपनी बात को पहुंचाता हूँ, और वो पुकार भी उसकी गैबी पुकार है, मा तहतल असबाब नहीं है, कि जैसे आप किसी से खाना तलब करते हैं, किसी से कर्ज लेते हैं, किसी से मदद लेते हैं, किसी से तामुन लेते हैं, किसी डॉक्टर से जाके इलाज करवाते हैं, किसी कोई फकीर मिस्कीन है तो किसी गनी से जाके तामुन तलब करता है, या कोई शख्स ज़कात देता है तो वो सदका करता है, किसी के साथ तामुन करता है, तो इस तरह की वो मदद माफा तहतल असबाब भी नहीं है, और ये किसी शख्स से दुआ करवाना भी नहीं है कि जो दुआ आपकी पहले पुकार को सुने और दुआ कर सके, और वो शायद सुनने वाला जिंदा शख्स ही हो सकता है, और ना ही ये अपने अमाल का वसीला पेश करने में आता है, ना ही अल्लाह ताला के अस्माओ और सिफात का वसीला जो कि असल है वसीले में वो पेश करने में आता है, बल्कि फौत शुदगान को, औलिया को, सुलहा को, अम्बिया को, मलाइका को बतौर वसीला के वो पेश करता है। तो यही मुशरिकीन मक्का करते थे, और इस बात में तो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने की तफसीर और माना यह है कि अल्लाह ताला और बंदे के दरमियान गैब में इस तरह के वसीले बनाना, ये ला इलाहा इल्लल्लाह के माना के बरखिलाफ है। जो ऐसा करता है वो ला इलाहा इल्लल्लाह के माना के तकाजा को पूरा नहीं कर रहा, वो तौहीद के तकाजा को पूरा नहीं। बाबु तफसीर तौहीद, तौहीद की तफसीर क्या है? व शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, और कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देने का क्या मतलब है? व कौल इल्लाह ताला, ये बात वो कुरान की आयात से ही वाजे करते हैं, और जो उन्होंने माना मफहूम तबसरा करना होता है ना, वो फी है मसाइलों के अंदर उस पर तबसरा कर देते हैं फवायद। अल्लाह ताला का फरमान है, ओले दुल्लदीन ज़अमतुम मिन दूने ही फला यमलिकून कशफ दुर अनकुम वला तहवीला। अल्लाह ताला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, इन्हें कहिए, उदू, तुम पुकारो, अल्लाजीना, उनको, ज़अमतुम, जिनको तुमने गुमान किया था, मिन दूने ही अल्लाह के अलावा, जिनको तुमने गुमान किया था अल्लाह के अलावा, ऐ शुरका, यानी अल्लाह के अलावा जिनको तुमने अल्लाह का शरीक गुमान किया था, फला यमलिकूना, या जिनको तुमने अपना मददगार, जिनको तुमने अल्लाह के अलावा अपना मददगार गर्दाना था, गुमान किया था, उनको आप पुकारो, फला यमलिकूना, पस नहीं वो मालिक, नहीं वो कादिर, कश दुर्रे अनकुम, किसी भी तकलीफ को दूर करने की ताकत रखते मालिक, वो नहीं है मालिक, नहीं है कादिर, कश दुर्रे अनकुम, तुमसे किसी भी तकलीफ को दूर करने के, वला तहवीलन, और ना उसको फेरने के। देखें, एक होता है कश दुर और एक होता है तहवील और दुर। अच्छा, इसमें माना यह है कि एक होता है कि तकलीफ किसी शख्स को पहुंच गई है, वो बीमार हो गया है, उसको कोई बीमारी लाहिक हो गई है, फक्र फाका आ गया है, उसका कोई नुकसान हो गया है, माल चला गया है, अब ये तकलीफ उसको पहुंच गई है, अब तकलीफ पहुंचने के बाद उस तकलीफ को दूर करना, ये कश्फ दुर है। तकलीफ आ गई, तकलीफ में बंदा मुब्तला हो गया, अब उस तकलीफ से निजात देना, बीमारी से शिफा देना, बीमार हो चुका है, बीमारी से शिफा देना, फकर फाका में मुब्तला हो गया तो उसको गिना अता करना, औलाद उसकी फोत हो गई है तो अब और औलाद उसको अता करना, उसका माल जाया हो गया तो उसको और माल अता करना, दुश्मन ने उस पर हमला कर दिया, मुसीबत में गिर गया है तो अब उस मुसीबत को दूर कर देना उससे, उस मुसीबत में मुब्तला होने के बाद उस मुसीबत से नजात दे देना, ये है कश्फ व दुर। ठीक है। अच्छा, तहवीलन का क्या मतलब है? कि किसी तकलीफ को, बीमारी को, परेशानी को, मुसीबत को आने से पहले ही फेर देना और दूसरी तरफ, यानी एक शख्स पर फकरो फाका आने से पहले, बीमारी आने से पहले, वो बीमारियां जैसे वो गट तवीज इसलिए पहनते हैं ना, एक तो बंदा है उसको कुछ डर शर लगता है, उसने वो गूंगे मटके पहन लिए, या आज के बाद ये मेरी बीमारी खत्म हो जाएगी, या अल्लाह ना करे किसी को कैंसर हो गया और किसी को के गुर्दे खराब हो गए, इस तरह का, तो उसने जाके ना अब वो शुभ शुभ से तवीज ले लिया
और वो पहन लिया कि अब मेरी ये बीमारी दूर हो जाएगी, मेरे गुर्दे ठीक हो जाएंगे, कैंसर का मर्ज खत्म हो गया, ये तो हो गया कशफोद्दोर। और एक यह है कि एक शख्स शुभ शुभ के पास जाता है कि मुझे कोई बीमारी ना लगे, मेरा माल चोरी ना हो, मुझे कोई आफत ना आए, मेरे बच्चों को पर कोई आफत ना आए, तो ये मेरे घर के अंदर खैर रहे, जादू जिन्नात सेब वगैरह ना हो, मुसीबत ना आए। तो पहले ही यानी ये बहुत ज्यादा डरा हुआ आदमी होता है गैर उल्लाह से। अल्लाह से डरना तो ममदूह चीज है ना, तो ये गैर उल्लाह से ज्यादा ही डरा हुआ इंसान होता है, ये पहले ही जाके बंदोबस्त कर लेता है कभी आने से पहले पहले ही वो अपना बंदोबस्त कर ले, तो ताकि वो गूंगे मटके पहने हुए कोई जादू करने की कोशिश करेगा, सेव करेगा, कुछ तरह की बीमारी आएगी, तो वो जो मैंने तावीज पहने हुए हैं ना उसकी वजह से वो बीमारी आके यहाँ से मुझे नुकसान दिए बगैर। तो अल्लाह ताला ने दो बातों का जिक्र किया है, अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐ मेरे प्यारे हबीब इनको कहो यानी मुशरिकीन को कहो कि बुलाओ उनको, पुकारो उनको जिन्हें तुम अल्लाह के अलावा अपने औलिया और अपने मददगार तसव्वुर करते हो, तो बुला लो उनको। अल्लाह ताला ये दावा कर रहे हैं ना वो बीमारी या तकलीफ आने के बाद उस तकलीफ को तुमसे दूर करने की सलाहियत या मलकियत रखते हैं, और ना ही तकलीफ आने से पहले तकलीफ को दूर दूरी तुमसे फेर देने की सलाहियत रखते हैं। उलाइक अल्लज़ीन, अब ये कहते हैं ना, एक इश्काल ये भी पेश किया जाता है, मैंने कई दफा कहा है कि उर्दू दान जो हमारे साथी हैं तलबा हैं, अदवाउत तौहीद एक किताब है, वो नाम उनके मुसन्निफ का मुझे हमेशा ही भूल जाता है, तो वो अदवाउत तौहीद किताब हर शख्स आप में से खरीद ले, और जिस जिस तक आपकी रसाई हो और वो पढ़ने की मतलब उसमें जुस्तजू मौजूद हो, तो आपके पास अगर इस्तेतात हो आप अजवाउत तौहीद उसको खरीद के दें, या उसको रिकमेंड कर दें कि यार तौहीद के बाब में ये किताब पढ़ लो। ये वो किताब है जो अवामुन नास से नहीं बल्कि एक तौहीद के ऊपर अच्छा मुबल्लिग बनने वाले के लिए भी दलाइल से, कुरान और सुन्नत के दलाइल से इतनी कह लें कि मुजयन किताब है कि उर्दू के अंदर इतनी मुफस्सल किताब मौजूद नहीं, इतनी मुफस्सल। अच्छा, उसमें ये सारे इश्कालात के एक इश्काल ये पेश करते हैं कबूरी हजरात कि भाई देखें वो तो बुतों की पूजा करते थे, तो बुत तो कुछ दे नहीं सकता, वो सुन नहीं सकता, तो बुतों वाली आयतें मुसलमानों के ऊपर फिट करते हैं। ये आगे पढ़ेंगे, उलाइक अल्लज़ीन यदउना, वो लोग यानी इनके माबूदान, यदउना, अच्छा ये अल्लाजीना इसम मौसूल है ना, तो यदउना ये इसका सिला है, तो मौसूल और सिला के दरमियान एक राबित होता है जमीर, जिसको जमीर राबित कहते हैं, वो हुम जमीर यदउना के बाद महजूफ है, यानी असल इबारत ये है अल्लाजीना यदउना हुम उलाइक अल्लाजीना, वो हस्तियां यदउना अई हुम जिन्हें पुकारते हैं, यदउना की होगा हुम जमीर वाओ जमीर, एक मिनट की, यदउना की वाव जमीर लौटेगी अल मुशरिकीन, पुकारते हैं कौन मुशरिकीन, हम जमीर राबित जिन्हें, हम जमीर से मुराद माबूदान हैं, और यदउना पुकारने वाले कौन हैं जो के शिर्क करने वाले हैं मुशरिकीन, जिन्हें पुकारते हैं ये मुशरिकीन, यबतहूना वो खुद तलाश करते हैं, जब तगुना वो तलाश करते हैं कौन जिन्हें पुकारा जा रहा है। उलाइक अल्लज़ीना वो हस्तियां यदउना पुकारते हैं ये मुशरिकीन अई हुम जिन्हें, यब तगुना वो खुद तलाश करते हैं, चाहते हैं, तलब करते हैं, इला रब्बिहिम अपने रब की तरफ, अल वसीला था कोई सबब कोई वसीला, अय्युहुम अक्रबु के उनमें से रब के ज्यादा करीब कौन हो सकता है, व यरजूना रहमतहु और वो अल्लाह की रहमत की उम्मीद करते हैं, व यखाफून आजाबहु और वो अल्लाह के अजाब से डरते हैं, इन आजाब रब्बी का काना महदूरा बिला शुबा तेरे रब का अजाब बड़ा ही डराया हुआ है, तेरे रब के अजाब से बड़ा ही डराया हुआ है। अच्छा, ये आयते करीमा ना याद कर लें, जुबानी याद कर लें, जब भी कोई शिर्क में मुबतला शख्स
उसको नसीहत करें, ज्यादा सख्ती करने की जरूरत नहीं है। मैंने पिछले एक खुतबे में कहा था भाई, फतवे लगाना हमारा काम नहीं है, दाई का काम फतवा लगाना नहीं, वो मुफ्ती का काम है, वो लजना का काम है, वो सुप्रीम कोर्ट का काम है, अगर इस्लामी कवानीन के मुताबिक काजी का काम है, हमारा काम दावत देना है, तो हमने उसको दावत देनी है। तो वो इशकाल पेश करेगा, और ये पेश किए भी जाते हैं, किताबें पूरी की पूरी लिख दी, वो तकवियतुल ईमान के खिलाफ, किताबुत तौहीद मोहम्मद अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह के खिलाफ, देखें ये जितनी मुशरिकीन की के बारे में आयात आई थी, जितनी बुतों के बारे में आयात आई थी, वो सारी मुसलमानों पे फिट करते हैं, और ये तो वो तो पुकारते थे बुतों को, पुकारते थे लात मनात उज्जा को पुकारते थे, तो उनको वसीला बनाते थे, तो जाहिर है लात मनात उज्जा तो वसीला हो ही नहीं सकते, वो अल्लाह के मुकर्रब नहीं है, वो अल्लाह के महबूब नहीं है, वो कुछ कर नहीं सकते, उनके वसीले से मिल नहीं सकता, तो 360 बुत रखे हुए हैं, तो बुत तो कुछ भी नहीं कर सकता, ना वो सुन सकता है, तो इन नकलात उसमें मौता वाला मन फिल कबूर, तो ये सारी चीजें उनके बारे में जिक्र करते हैं। तो मुशरिकीन के बारे में कहा, तो मुशरिकीन वो जिनको पुकारते हैं तो वो वाकई मुर्दार हैं, तो वो सुन ही नहीं सकते, तो ये अंबिया के बारे में नहीं है, ये फरिश्तों के बारे में नहीं है, ये औलिया के बारे में नहीं है, सुलहा के बारे में नहीं है, ये आयत करीमा याद कर लें, अल्लाह ताला यहाँ पर इरशाद फरमा रहे हैं कि मुशरिकीन जिन्हें पुकारते हैं, जिन्हें पुकारा जा रहा है, जिनको ये माबूद बनाते हैं, जिनसे ये हाजात तलब करते हैं, जिनको ये अल्लाह के सामने वसीला बनाते हैं, वो खुद अल्लाह ताला से वसीला तलब करते हैं, अल्लाह ताला के करीब होने का वसीला तलब करते हैं, कोशिश करते हैं, क्यों? कि उनमें से अल्लाह के ज्यादा करीब कौन हो जाए, और वो अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद भी करते हैं, और वो अल्लाह के अजाब से डरते भी हैं। अब सवाल ये है कि अगर ये आयात जो नाजिल हुई ये सारी बुतों के बारे में थी, तो बुत अपने रब की तरफ करीब होने का वसीला तलाश करते हैं, बुत रब से रहमत की उम्मीद करते हैं, बुत अजाब से डरते हैं, चलो तो इसके बारे में कोई कह देगा कि भाई अल्लाह ताला ने पत्थरों को भी ओ इद्दत लिल वो कैसे है कुरान मजीद के अंदर कि आग का ईंधन लोग और पत्थर हैं, तो वो कहें भाई अजाब तो उनको भी दिया जाना है, लेकिन अल्लाह का कुर्ब तलाश करना, अल्लाह की रहमत की उम्मीद करना, अल्लाह के करीब होने का वसीला ढूंढना, क्या लात मनात उज्जा हुबल ये बुत, ये हिंदुओं के बुत, ये अल्लाह ताला की तरफ वसीला तलाश करते हैं, अल्लाह का कुरब चाहते हैं, ये अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद करते हैं, नहीं, इसका मतलब है कि इससे मुराद औलिया हैं, इससे मुराद सुलाहा हैं, इससे मुराद फरिश्ते हैं, इससे मुराद अम्बिया हैं, इससे मुराद ईसा अलैहि सलाम है, इससे मुराद उज़ैर अलैहि सलाम है, जिन जिन को किसी भी मजहब में पाए जाने वाला कोई भी मुशरक अल्लाह ताला के सिवा माफ होकर असबाब पुकारता है, तो ये सारे ईसा अलैहि सलाम खुद अल्लाह ताला का कुर्ब चाहते हैं, ईसा अलैहि सलाम खुद अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद करते हैं, इस तरह अली रजी अल्लाह ताला हो वो अल्लाह ताला के का कुर्ब चाहते हैं, अल्लाह ताला से रहमत की उम्मीद करते हैं, अल्लाह के अजाब से डरते हैं, तो गोया के ये आयते करीमा ये सुलहा के बारे में है, जिनको अल्लाह ताला का शरीक समझ के पुकारा जाता है गैब के अंदर, और बिलखुसूस जब वो फोत हो गए हैं, पुकार को सुन नहीं सकते, और अल्लाह ताला ने कोई ऐसी गारंटी नहीं दी कि वो तुम्हारी पुकार को सुनते हैं और पुकार को आगे पहुंचाते हैं, इस तरह की कोई आयत ना कुरान में है ना सुन्नत में ऐसी कोई चीज मौजूद है, तो ये आयत करीमा उन तमाम इश्कालात का रद्द है कि जब भी आप कहें कि भाई ये अमल शिर्क है, ये फुलां करना शिर्क है, गैर अल्लाह की नजर ने आज 11वीं चढ़ाना, फुलां करना, बेटा मांगना, तवस्सुल करना, इनके वसीले, ये शरी वसीले नहीं है, तो आप वो आयात पेश करेंगे ना, शिर्क करने वाली, नजर मानने वाली, गैर अल्लाह की नजर मानने, वो कहेंगे भाई ये तो बुतों के लिए आई थी और आप हमारे ऊपर सुना रहे हैं, आप तो तकफीरी हैं, आप खारजी हैं, आपको पता है अहले तौहीद को भी खारजी तकफीरी कहते हैं, तो कहने का मकसद ये है कि ये आयत करीमा दोबारा अल्लाह ताला फरमाते हैं उलाइक अल्लज़ीना, वो शख्सियतें यदू ना कि वो मुशरिक हम जिन्हें पुकारते हैं, यब तगुना वो शख्सियतें, वो सुलहा, वो अम्बिया, वो फरिश्ते, यब तगुना इला रब्बिहिमुल वसीला, वो अपने रब से वसीला चाहते हैं, अय्युहुम अक़रबु के उनमें से रब के करीब ज्यादा कौन है, व यरजूना रहमतहु और वो अपने रब की रहमत की उम्मीद भी करते हैं, व यखाफूना अज़ाबहु और वो अपने रब के अजाब से डरते भी हैं, तो भाई ये आयते करीमा तो बुतों के बारे में नहीं है, ये जामिद चीजों के बारे में नहीं है, ये 360 जो बुत रखे हुए थे उनके बारे में नहीं है, हाँ अगर आपको इसरार है इस बात पर कि वो बुतों की पूजा करते थे, हम तो
मतलब सुलहा की और अंबिया की, वो ज़ाहिर पूजा तो नहीं कहेंगे, वो कहेंगे हम उनसे वसीला तलब करते हैं। तो भाई वैसे तो कुरान मजीद में और भी सूरह यूनुस वगैरह में सारा में पढ़ा गया कि भाई तुम बताओ बारिश कौन बरसाता है, तुम्हें जिंदा कौन करता है, मारता कौन है, रिज कौन देता है। तो वो कहेंगे भाई अल्लाह ताला ये सारे काम करता है। तो फिर उनसे कहा जाए भाई कहाँ तुम बहकाए जाते हो, अन्ना युफकून अन्ना तुफकून। तो वो आगे से कहेंगे भाई हम तो इन्हें सिर्फ अल्लाह ताला के वसीले के तौर पर इनको पुकारते हैं। तो वो कहेंगे भाई ये भी मतलब बुतों के हवाले से है। तो फिर सही बुखारी में अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला से मौजूद है ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फतह किया और सीना अली रजी अल्लाह को साथ लेके गए और बुतों को तोड़ा, तो दो बुत उसमें से ऐसे थे जो एक इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तसव्वुर से नाउज़ु बिल्लाह बनाया गया था और एक बुत या मूर्ति सीना इस्माईल अलैहिस्सलाम की बनाई गई थी और उनके हाथ में वो फांसे के किस्मत आजमाई के तीर पकड़ाए हुए थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बुत को भी तोड़ा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह ताला लानत करे इन मुशरिकीन के ऊपर, ये जानते थे कि इब्राहिम और इस्माईल ने कभी ये जुए के काम और किस्मत आजमाई नहीं की। तो भाई ये लात मनात उज़ा को तो छोड़ दो ना, वैसे तो वो लात मनात के बारे में सही बुखारी में मुजाहिद से और ताबईन से और सहाबा से ही तफसीरें मौजूद हैं कि लात लत्ता या लुत्तों से है, वो एक नेक आदमी था और वो हाजियों को शरीद बना के खिलाता था, तो वो फोत हो गया तो लोगों ने उसका बुत बना लिया। तो चलो उसको भी छोड़ दें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के नबी है ना, खलील रहमान है, इस्माईल अलैहिस्सलाम तो जबीहुल्लाह है, अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के मुकर्रब हैं। तो अगर मुशरिकीन है बाकी 360 को छोड़, बाकी आप 358 को छोड़ दो, दो बुत तो उन्होंने भी अपने ख्याली तौर पर नाउज़ु बिल्लाह इब्राहिम और इस्माईल के बना के रखे हुए थे और सही बुखारी में अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से ये तफसीर मौजूद है, तो फिर उनका इसका मतलब है कि मुशरिकीन है मक्का कोई हिंदुओं की तरह इस तरह बुतों को नहीं पूज रहे थे, बल्कि उनके पीछे शख्सियात थी, औलिया थे, सुलहा थे, अंबिया थे, फरिश्ते वगैरह थे। और बाकी भी हमने नहीं देखा कि कोई भी कौम मुजर्रद बुत को पुकारती हो, वो जो भी बुत उसने बनाया है चाहे आप हिंदुओं का भी ले लें, उसके पीछे कोई ना कोई शख्सियत है। पर राम का बनाया, सीता का बनाया, काली माता का बनाया, पता नहीं कौन कौन से उनके हैं, तो गौ माता, काली काली माता, तो गौ तो चलो गाय को कहते हैं, काली माता का बनाया, सीता का बनाया, राम का बनाया, तो ये सारे के सारे तो इंसान थे ना। वो महाभारत के अंदर इनकी सारी कहानियां लिखी हुई हैं, वो अर्जुन तो राम तो सीता तो मीता, तो ये सारी के सारे तो इंसान थे और वो उनको भगवान मानते हैं और अल्लाह ताला का परतो मानते हैं। तो ये जो बुत आपको हिंदुस्तान के अंदर हिंदुओं के नजर आ रहे हैं उनके पीछे भी कुछ शख्सियात हैं। तो चलो हम कहेंगे वो शख्सियात कोई दीनी शख्सियात नहीं है, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माईल अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, उज़ैर अलैहिस्सलाम, ये तो दीनी शख्सियात है ना, चारों के चारों अल्लाह के मुकर्रब पैगंबर हैं। तो उनको अगर मुशरिकीन पुकारें या नसरानी ईसा अलैहिस्सलाम को पुकारें या यहूदी उज़ैर अलैहिस्सलाम को पुकारें तो वो मुशरिक होते हैं, बल्कि अल्लाह ताला ने लकद काफर अल्लाह दीना, उनके लिए कुफर का अल्लाह ताला ने उनको पक्का काफिर करार दिया है। तो फिर आप सोच लो कि ये आपकी दलील नहीं चलने वाली, ये आपका कह लें कि उज़्र लंग है ये के भाई वो बुतों की पूजा करते थे, नहीं, सुलहा की पूजा करते थे, सुलहा को वसीले बनाते, इतने पागल वो भी नहीं थे कि भाई एक सामने कोई पत्थर पड़ा हो लकड़ी तो वो, हाँ ऐसा है कि उनको कोई भी चीज खूबसूरत पसंद आ जाती उसको पूजना शुरू कर दे। क्यों? क्योंकि उस खूबसूरत चीज के अंदर खुदा का परतो या खुदा का तसव्वुर या खुदा की तजल्ली या खुदा की जिसको कहते हैं ना तमसील, वो वहदतुल वजूद शहूद, अगरचे फलसफे के तौर पर उस वक्त मौजूद नहीं था लेकिन उनके तस्वुर में होता था, ये कितनी खूबसूरत चीज है, कितनी खूबसूरत झील है, तो गोया कि ये खुदा की कुदरत की अलामत है, तो वहां पर भी वो खुदा का तस्वुर करके ही उस चीज को पूज रहे होते थे। ठीक है जी, तो ये आयते करीमा याद कर लें जी, जो कहते हैं ना सिर्फ मतलब वो जामिद बुतों को पुकारते थे, भाई वो सुलहा को पुकारते थे, वो सुलहा जो रब की तरफ वसीला चाहते हैं, जो रब का कुर्ब चाहते हैं, जो रब की रहमत चाहते हैं, जो रब के अजाब से डरते हैं। तो ये सिफात पत्थरों के अंदर नहीं पाई जाती, ये सुलहा के अंदर ही पाई जाती है, रब के मुकर्रबीन के अंदर ही पाई जाती है। इसका मतलब वो मुकर्रबीन को पुकारते थे और उन्हीं के बारे में अल्लाह ताला ने उसको शिर्क करार दिया है, और उन्हीं से पहले यानी ये सुलहा जो रब की तरफ वसीला कुर्ब चाहते हैं, रब की रहमत चाहते हैं, रब के अजाब से डरते हैं, इन्हीं के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये ना तो बीमारी को आने के बाद तुमसे दूर कर सकते हैं, बीमारी नहीं तकलीफ हर तरह की, और ना ही उससे पहले उसको दूर कर सकते हैं, ये माफ होकल असबाब सुलहा अंबिया फरिश्ते मलाइका उनके अंदर भी अल्लाह ताला ने उनको ये कुदरत अता नहीं की, ये कुदरतें सारी
मालिके कायनात हूँ। जी किसी भाई का कुछ सवाल हो तो इस हवाले से कर किया जा सकता है। वक़ौले ही ताला वे खाल इब्राहिम उल अबी है वक़ौम ही इन्नी बारा उम्मा ताबुदून। जब इब्राहिम अलैहि सलाम ने अपने बाप और कौम से कहा मैं बरी हूँ बेजार हूँ हर उस चीज़ से जिनकी तुम इबादत करते हो। अच्छा इल्लल्लज़ी फ़तरनी, भाई वो सिर्फ गैरुल्ला की इबादत तो नहीं करते थे ना, उसमें साथ अल्लाह की इबादत करने वाले मौजूद थे, क्योंकि वो मुल्हिद और कम्युनिस्ट तो थे नहीं या मुजर्रद मुशरिक नहीं थे, बल्कि मुशरिक कहते ही उसके हैं जो खुदा की इबादत के साथ किसी को शरीक ठहराए। तो इब्राहिम अलैहि सलाम ने कहा जिन की भी तुम इबादत करते हो ना मैं सबसे बरी हूँ सबसे बेजार हूँ। तो भाई अल्लाह ताला की भी वो इबादत करते थे अगरचे उसमें शिर्क करते थे। तो इब्राहिम अलैहि सलाम ने इस्तिस्ना फरमाया इल्लल्लज़ी फतरनी सिवाय उस जात के जिसने मुझे पैदा किया है फइन्नहू सयहदीनी वही अनकरीब मुझे सीधा रास्ता दिखाएगा। बकौले ही ताला और अल्लाह ताला का ये भी देखें सुलहा और उलमा अल्लाह ताला के हुक्म के खिलाफ उनके हुक्म को मानना अगरचे इबादत ना भी हो इसको भी अल्लाह ताला ने जो है वो रब बनाना करार दिया है। इत्तखदु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाब मिन दूनिल्लाह वल मसीह इब्न मरियम, उन्होंने अपने उलमा को और अपने दरवेशों को अल्लाह के सिवा रब बना लिया। तो और मसीह इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को भी, तो वो अदी बिन हातिम से है ना ये इस आयत करीमा के बारे में उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा या रसूल अल्लाह सल्लम कुरान में आया कि उलमा दरवेशों को रब बना लिए तो हम तो उनकी इबादत मा कुन्ना नाबुद हूँ, तो हम तो उनकी बात नहीं करते थे जब हम नसरानियत में थे या पहले उस मजहब में थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या जिस चीज़ को वो हलाल करा देते तुम हलाल करा देते? तो उन्होंने कहा जिस चीज़ को वो अल्लाह की शरीयत के खिलाफ हराम करा देते तुम भी हराम करा देते? कहा आपने फरमाया यही है उनको रब बनाना। तो इसका मतलब है कि रब बनाने में सिर्फ सजदा करना तस्बीह करना तवाफ करना नहीं आ जाता, अल्लाह ताला के किसी भी इख्तियार में चाहे वो रबूबियत के अंदर हो हलाल करना हराम करना किसी चीज़ को ये अल्लाह ताला के इख्तियारात हैं और अल्लाह ताला इनको इनकी तबलीग फरमाते हैं अपने नबी और रसूल के जरिए कुरान की सूरत में और सुन्नत की सूरत में। तो जो शख्स अल्लाह ताला का ये इख्तियार खुद लेने की कोशिश करे और आप उसके हलालो हराम को अल्लाह के कानून के खिलाफ तस्लीम भी करें तो गोया के आपने रबूबियत के जो सिफात अल्लाह की हैं वो उस आलिम को दरवेश को मुफ्ती और शेख को दे दी हैं, तो वो आप रब बनाने में भी आ गए अगरचे आप उसकी इबादत नहीं भी कर रहे। वकौलिल्लाह ताला वमिनन्नासिमैयत्तखिदुमिनदूनिल्लाहिअंदादन, लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के सिवा ऐसे शरीक बनाते हैं युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, वो उनसे ऐसी मोहब्बत करते हैं जैसी मोहब्बत अल्लाह से करनी चाहिए। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो लोग ईमान वाले हैं ना वो अल्लाह की मोहब्बत में बहुत बड़े हुए। अच्छा ये वाफिस सही है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन काल ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार किया व कफर बिमा युबदु मिन दूनिल्लाह और हर उस चीज़ का इनकार कर दिया जिसकी तो अल्लाह के सिवाय इबादत की जाती है, वो हर चीज़ आ गई बीमा योबाद ईसा अलैहि सलाम के अल्लाह के सिवाय इबादत की जाती है तो ईसा अलैहि सलाम का बतौर माबूद होने का इनकार कर दिया। उज़ैर अलैहि सलाम के अल्लाह के सिवाय इबादत की जाए तो उनका नबी होने का इकरार है लेकिन माबूद होने का इनकार कर दिया। औलिया का सुलहा का अम्बिया का माबूद होने का जिस जिसकी इबादत भी कोई आपने फासद अकीदे के मुताबिक कुरान सुन्नत की तालीमात के बरखिलाफ अल्लाह की तालीमात के खिलाफ जिस जिस चीज़ की भी वो इबादत की जाती है उस सब का इनकार कर दे यानी उनकी इबादत का इनकार कर दे, अगर वो सुलाहा हैं वो अम्बिया हैं वो फरिश्ते हैं तो उनके शरफ उनकी फजीलत उनका मुकाम उनका मर्तबा उन पर ईमान लाना ये सब कुछ तस्लीम है, लेकिन माबूदे बरहक सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, वो ना कोई नबी है ना कोई रसूल है ना कोई फरिश्ता है ना कोई जिन है। हारूम मालहू व दमोहू, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह इस तरह किया कि अल्लाह के सिवा जिनकी इबादत की जाती है उनका इनकार भी किया कुफर भी किया, यही माना है ना ला इलाहा इल्लल्लाह का। हारूम मालहू व दमोहू, उसका माल और खून हराम हो गया यानी अब उसको उसके साथ किताल करना लड़ाई करना उनको कैदी बनाना बांदी बनाना जायज़ नहीं है। वह हिसाब हु अल्लाह अज्जा वजल, और उसके जो सरायर हैं उसका बातिन है उसके अमाल हैं जो हदूद वगैरह और जवाहर तक नहीं पहुंचते तो उसका हिसाब अल्लाह पर है कि वो अंदर से कैसा मुसलमान है कैसा नहीं, लेकिन जाहिर के अंदर जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा और अल्लाह के सिवा हर एक इबादत किए जाने वाले माबूद का इनकार कर दिया चाहे वो सुलहा अम्बिया में से ही हो तो उस शख्स का खून भी हराम हो गया कि उसको मुसलमान समझा जाएगा उससे मुसलमान इस्लामी हुकूमत किताल नहीं करेगी यानी जो किताल कुफार से बागी वगैरह से किया जाता है। हाँ उसका कोई जुर्म हो कत्ल कर दे तो किसासन कत्ल किया जाएगा, शादीशुदा बदकारी करे तो रजम किया जा सकता है,
और इसी तरह वो शख्स मुर्ताद हो जाए तो वो तो फिर काफ़रा बीमार ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमे का इनकार कर दिया, तो उस शख्स को भी कत्ल किया जा सकता है। बाकी किसी भी जगह से किसी मुसलमान को कत्ल नहीं किया जा सकता। तो जो मुहारबत है वो भी ये किसास और कत्ल और इसी जिना बदकारी वाली चीज़ों में ही आ जाता है। मुहारबत जो है वो आम कत्ल से भी बड़ी चीज़ होती है, तो उसके बारे में नस नाजिल होगी। इसके अलावा उसका खून, उसका माल, यानी जिस तरह जजिया लिया जाता है ना, कुफार से जजिया लिया जाता है, तो उनका माल हमारे ऊपर हलाल है कि हम उनसे जजिया लेते हैं, और अगर जंग हो जाए तो उनका माल हमारे कब्जे में माले गनीमत माले फै के तौर पर आ जाता है, जंग हुए बगैर अगर फतह कर लें। लेकिन जो मुसलमान है जिसने ला इलाहा कहा और मा दून अल्लाह जितने भी माबूदान हैं उन सब का इनकार कर दिया, तो वो शख्स मुसलमान है, हमारा भाई है, उसके उसका माल भी हम पर हराम है, उसका खून भी हमारे ऊपर हराम है। तो जो ऐसा ना करे, ला इलाहा इल्लल्लाह कहे और कहे कि फलां भी माबूद है, उसकी इबादत हो सकती है चाहे वो किसी भी शक्ल के अंदर हो, तो फिर उस पर नबी मनहज के मुताबिक अमल होगा, हिसाबहू अलल्लाह। जी हाँ जी, किसी भाई का कुछ सवाल हो इस हवाले से, इसके बारे में, मतलब जो शिरक के अंदर पड़े हुए लोग हैं, तावीली तौर पर शिरक करते हैं, वैसे तौहीद का इकरार करते हैं, तो काफी सारे इश्कालात पेश किए जाते हैं, तो आप किसी भाई के बारे में कोई ऐसा इश्काल हो तो आप पेश कर सकते। अस्सलाम वालेकुम। जैसे वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। मतलब मैं 6 साल फजान का सवाल सुन रहा था, उनसे किसी ने किया कि हम अहले कबूर को सलाम कहते हैं, तो वो जवाब देते हैं, वो कहते हैं यरुद्दु सलाम और यसमाउन, कि वो सुनते भी हैं और जवाब भी देते हैं, लेकिन आप उनको सुनने की ताकत नहीं रखते। ये अकीदा दुरुस्त नहीं है क्या? वो कब्रों वाले सलाम कहते हैं, सुनते हैं कुरान हदीस में, ऐसी कुदरी। जी पहले तो आपने ना मोहतात हो गया हूं मैं अब, कि पहले ऐसा होता था ला अत्ताहिमु का फीमा तकूल, लेकिन बाज़ औक़ात आपने एक बात सुनी होती है तो आप उसके फहम तक नहीं पहुंचते, तो वो आप उसकी मुराद बयान कर देते हैं, वो मुराद सही नहीं होती। तो मैं पहले ऐसा कहता, कोई बंदा पूछता है ना भाई फलां शेख ने ये कहा है, तो मैं उस पर जो कुरान सुन्नत में समझ आता कहता, अब मैं कहता हूँ कि भाई पहले आप उसकी ऑडियो वीडियो मुझे भेजेंगे, मैं सुनूंगा उन्होंने कहा कैसे है कुछ बात। बहरहाल सवाल आपका ये होना चाहिए, साले अल फौज़ान ने कहा है, किसी ने भी कहा है, आप छोड़ दें इस बात को। सवाल ये है कि जब हम सलाम कहते हैं तो क्या फौत शुदगान हमारा सलाम सुनते हैं? सलाम कहने की तालीम सही मुस्लिम में मौजूद है, ठीक है, सलाम का जवाब देने की तालीम कुरान और सुन्नत में आज तक हमें कहीं नहीं मिली, इससे सिंपल जवाब मैं नहीं दे सकता। सलाम कहने की तालीम है, सलाम एक दुआ है, वो तो हम तशहुद में बैठते हैं तो अस्सलामु अलैका अय्युहन नबीयो, अच्छा व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलामु अलैना और अला इबादिल्लाहि सालिहीन, तो वो तो हम और सही मुस्लिम में ही मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब ये बंदा तशहुद में अत्तहियात के अंदर जब ये सलाम और सलामती की दुआ करता है, नबी पाक ने फरमाया जमीन व आसमान के अल्लाह के जितने भी बंदे हैं ना नेक, तब सब तक वो सलामती की दुआ पहुंच जाती है। तो भाई उसमें ये कहाँ से आ गया भाई, वो जब हम तशहुद में ये पढ़ रहे होते हैं तो आसमान पे चाहे फरिश्ते हों, जमीन पे जीवित इंसान हों, तो अकल, अगर कोई अकली बात करे तो फिर जवाब भी अकली दिया जाएगा। जब मैं तशहुद में बैठा हुआ, क्योंकि तशहुद के जाहरी होने की तो दुनिया में कोई मिसाल नहीं है ना, यानी ना इमाम जाहरी पढ़ता है ना कोई, तो मैं जब ये अस्सलाम वालेका अय्युहन नबी कह रहा होता हूँ, उसके बाद अपने ऊपर सलामती, उसके बाद तमाम नेक बंदों पर सलामती, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही हदीस है कि अल्लाह ताला के जो नेक बंदा जहां भी है ना, जमीन में आसमान में और जिंदा फोसुदना सब तक पहुंच जाता है, तो जो मेरे साथ बैठा हुआ बंदा है उसने वो मेरा सलाम सुना है नहीं सुना, तो वही शख्स अगर फोत हो जाए, अच्छा मेरा पड़ोसी नमाज में जो मेरा पड़ोसी था वो फोत हो जाए, अगले दिन मैं उसकी कब्र पे जाऊँ, अस्सलाम वालेकुम अहले दियार मिनल मोमिनीन वल मुस्लिमीन अंतुम सलफुना व इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम ललाहिकून, अब उसने सलाम सुन लिया, दलील क्या है भाई उनके सलाम सुनने की या जवाब देने की दलील क्या है? ये एक गैबी बात है, तो कोई भी आलिम कहे तो सल ऐन अल दलील ऐन अल बुरहान ऐन अल हुज्जा,
من الكتاب والسنة، لأن هذا الأمر من الغيبيات لا نعرف إلا بالوحي من الكتاب أو السنة. یہ تو ایک غیبی بات ہے کہ وہ سلام سنتا ہے یا جواب دیتا ہے، یہ غیبی بات. تو یہ غیبی بات کی خبر اللہ تعالیٰ سے ہمیں کتاب کے ذریعے مشرقین دے سکتے ہیں، سنت کے ذریعے. تو بھائی ہمارے پاس تو ایسی کوئی دلیل نہیں ہے کہ وہ سلام سنتے ہیں اور اس کا جواب بھی دیتے ہیں، میرے پاس ایسی کوئی صحیح حدیث میں دلیل نہیں ہے. ہاں اس طرح کے دلائل موجود ہیں لیکن وہ سلام سے متعلق نہیں ہے، وہ صحیح حدیث میں موجود ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ بھی جاتا ہے فوت ہوتا ہے تو روحوں کے جب جہاں اللہ نے ان کو رکھا ہوا تھا برزخ کے اندر، تو وہاں پر ملاقات ہوتی ہے، یہ شہداء کی روحیں جنت کے اندر ہوتی ہیں سبز پرندوں کے جسموں کے اندر. تو وہ کہتا ہے بھائی وہ فلاں بندہ فلاں فلاں کا کیا بنا، تو وہ آگے سے کہتا ہے مومن اس دوسرے مومن سے، یہ شہید دوسرے شہید سے، کہ بھائی وہ تو پچھلے سال ہی فوت ہو گیا تھا، یعنی ٹھیک ہے دنیا کے اعتبار سے وہ بات کرے تو وہ تمہارے تک نہیں پہنچا. انہوں نے کہا نہیں پہنچا. وہ کہتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ بندہ دوسری طرف چلا گیا. ٹھیک ہے، اب یہ برزخ کے اندر جب روحوں کی ملاقات ہوتی ہے تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں غیبی خبر دی ہے وحی کے ذریعے کہ ان کی ملاقات ہوتی ہے تو وہ دنیا میں اپنے ساتھیوں وغیرہ کے بارے میں پوچھتے ہیں. لیکن اچھا اسی میں یہ دلیل موجود ہے، اگر ان کو سب پتا ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے تو ان کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے وہ فلاں بندے کا کیا بنا، ان کو تو پہلے ہی پتا ہونا چاہیے. تو بھائی ایسی کوئی دلیل ہمارے پاس نہیں ہے. ایک بندہ زندہ ہے، میں یہاں بات کر رہا ہوں تو تیسرے کمرے میں میرے فیملی والے سو رہے ہیں تو وہ میری آواز نہیں سن رہے. ٹھیک ہے اچھا، تو ایسا کیا ہو جاتا ہے کہ ایک بندہ جب فوت ہوتا ہے، فوت ہونے کے بعد جب وہ منو مٹی کے نیچے چلا جاتا ہے، اب اس کی فریکوینسی بڑھ جاتی ہے. جو بندہ زندہ ہوتے ہوئے صرف سو رہا تھا اور جو نیند ہے یہ موت کے مثل ہے، موت نہیں ہے، تو میں اس کے وہ مطلب کہہ رہے کہ مستغرق نیند کے اندر ہے. میں اس کے کمرے میں جاتا ہوں، کمرہ کھولتا ہوں، دروازہ کھولنے کی وہ چیں کی آواز آتی ہے، پھر میں وہ کوئی چیز لیتا ہوں، بعض اوقات لائٹ بھی جلاتا ہوں، جلا کے واپس آ جاتا ہوں، پھر دروازہ بند ہے چیں کی آواز آتی ہے، یا میں داخل ہوتے ہوئے السلام علیکم کہتا ہوں، وہ جو سنت ہے کہ سویا ہوا ہو تو اس کی نیند خراب نہ ہو، اگر وہ جاگ رہا ہے تو سلام سن لے. اچھا صبح اٹھ کے میں وہ مجھ سے پوچھتا ہے کہ یہاں میرا موبائل پڑا ہوا تھا کون لے گیا، تو میں نے کہا میں رات کو آیا تھا، میں لے کے نہیں گیا تھا، لائٹ بھی جلائی. وہ کہتا مجھے پتہ ہی نہیں ہے. ماشاء اللہ ایک سویا ہوا آدمی، زندہ آدمی، جیوت آدمی، جس کے کمرے میں گیا ہوں ابھی سے 2 گھنٹے پہلے مجھ سے بات کر رہا تھا، میں اس کا موبائل، اس کی کوئی چیز، لائٹ جلائی، اس کے کمرے میں گیا، سلام دعا کی، 5-10 منٹ ادھر لگائے، مطلب الماری کبرڈ وغیرہ کو کھولنے میں کھڑ کھڑ کی آوازیں آتی نہیں، اس کو کچھ بھی پتہ نہیں چلا. جب وہ بندہ فوت ہو گیا صرف جا کے میں نے السلام علیکم اہل دیار کہا تو اس نے سن لیا. بھائی دلیل چاہیے نا کتاب و سنت سے. اچھا یہاں پر بھی ایک اور بات میں کرتا ہوں. ٹھیک ہے، ہاں وہ یہاں پر ہمارے میں ایک سید اور رسول کہتا تھا عیسیٰ کی پاؤں کی آہٹ سنتا نہیں وہ سنتا وہ جب ہاں واپس ہاں چلتے وہ تھے. دلیل ہے، پاؤں کی آہٹ سننے سے، پاؤں کی آہٹ مستثنا استثنا ہے، جہاں شریعت نے استثنا کیا ہے وہ استثنا کیا جائے گا. اگر اس کو عموم پر محمول کر لیں گے، چونکہ پاؤں کی آہٹ کی آواز سنتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ ہر کلام کو سنتا ہے، وہ ہر چیز کو جانتا ہے، تو اس کا مطلب ہے پھر تو دنیا کے کسی بھی معاملے کے اندر میت کی طرف سے صدقہ کرنا جائز ہے، تو اس کا مطلب ہے میت کی طرف سے پھر نماز پڑھنا بھی جائز ہے، جیسے اہل بدعت کہتے ہیں میت کی طرف سے فرضی روزہ رکھنا بھی جائز ہے. تو یہ تو بات نہیں ہے، میت کی طرف سے پھر اور بھی امور جائز ہیں. بھائی جتنے کے جواز کا شریعت کے اندر استثناء ہوگا اتنا ہی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انک لا تسمع الموتى ولا من فی القبور، بھائی مردے نہیں سنتے، آپ نبی نہیں سنا سکتے. جہاں اللہ تعالیٰ نے بھائی بدر کے جو جہنم واصل ہوئے تھے بدر میں مشرقین، صحیح بخاری میں حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کلیبے بدر پہ پڑے ہوئے تھے، صحیح بخاری کتاب المغازی میں حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ نے تم سے وعدہ کیا تھا وہ سچا پا لیا، ہم نے تو وعدہ سچا پا لیا. عمر رضی اللہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ آپ ان سے بات کریں یہ سن رہے ہیں. آپ نے فرمایا اس وقت یہ تم سے بھی بہتر سن رہے ہیں، اللہ ان کو سنا رہا ہے. ٹھیک ہے اچھا، اس طرح وہ یسمع قرآن علیہم، اب اس سے سماع موتا کی دلیل لیتے ہیں. بھائی یسمع قرآن علیہم ایک خاص حیثیت ہے، ایک خاص حالت ہے، اللہ تعالیٰ اس کے سامنے اس طرح کی صورت پیش کرتے ہیں، تو اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ وہ مطلق طور پر سنتا ہے، وہ استثناء ہے، وہ استثناء ہے. اگر یہ مطلق طور پر سننے کی دلیل ہے تو پھر انک لا تسمع الموتى ولا من فی القبور کا کیا معنی ہے؟
यानी फिर तो वो मामला आ जाएगा। इनके वाला क्या नाम है उनका, ममाती ममाती ममाती, अब सही बुखारी की ना हदीस के ऊपर तान करते हैं, वो अहमद सईद मुल्तानी जिसका जिन्होंने जिसने किताब लिखी थी कुरान कुरान मुकद्दस बुखारी मुहद्दस, उसमें उसने ये समय मोता वाली ये रिवायत भी लिखी थी। उसने कहा देखें कुरान कहता है कि मुर्दों को आप नबी नहीं सुना सकते ना कब्रों वालों को, और बुखारी की हदीस कहती है कि वो उनके कदमों की छाप सुनता है, लिहाजा कुरान की माने या हदीस की माने, तो उसकी भी अक्ल खराब हो गई ना। तो उसने वही खबरें वाहद अकीदे में हुज्जत नहीं होती, तो फलां फलां या कुरान के खिलाफ कोई हदीस आ जाए तो वो काबिले कबूल नहीं होती, तो उसने भी गुमराही इख्तियार की। तो दूसरी गुमराही कौन इख्तियार कर रहे हैं, जो जूतों के चाप की आवाज को सुनने को उमूम पर महमूल कर रहे हैं, वो भी वो गोया के कुरान मजीद की आयत के माना को लगव करार दे रहे हैं नऊज़ बिल्ला, और हदीस के माना को उमूम पे महमूल कर रहे हैं। तो कुरान मजीद की आयत भी अपनी जगह पर सच्ची है, सही है, साबित है, और उसका माना बिल्कुल कतई और यकीनी है। इसी तरह जो हदीस बुखारी है उसका माना भी सही है, साबित है, कतई और यकीनी है। जो कुरान मजीद की आयत है वो उमूम पर है कि मुर्दे नहीं सुनते, कब्रों वाले नहीं सुनते, नबी पाक भी उनको नहीं सुना सकते, लेकिन मुर्दे अबू जहल जैसे हों बदर में अल्लाह ताला चाहे तो उनको सुना सकता है। इस तरह कोई भी शख्स जब फोत होता है तो दफना के लौटते हैं तो उस वक्त अल्लाह ताला उसको सुना देते हैं, क्यों कि उसको मायूस उसकी दिखाने के लिए कि अब तेरे साथ कोई भी नहीं रह गया, सिर्फ तेरे अमाल रह गए, तो इस बात को समझने लेना चाहिए। ठीक है जी, जी ठीक है शेख, ये लेकिन ये जो है ना अपना इनका यही अकीदा है, ये अपने ये पे सारी लिख सारी के ही बातों का काम सारी है, बात इसीलिए कहते नहीं हैं नहीं कि नहीं नहीं ये इनके कई उलमा एक के मैंने सुने हैं, इनका ये अकीदा है, ये कब्र पर जाने को ये कहते हैं वापस नहीं कर सकते, लेकिन सुनते हैं इनका अकीदे में ये खलल है। हाँ भाई सुनते हैं नहीं सुनते, मैंने कहा दलील लेके आए ना, वो उलमा कहते हैं तो वो उलमा जी किताबों सुनने से दलील लें। एक चीज गैबी है ना, एक गैबी चीज है, बरजख का मामला है, तो नबी पाक ने सलाम करने की तालीम दी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जूतों के चाप की आवाज सुनने की हमें बात बताई, हम उस पर ईमान लाते हैं, और कुरान ने कहा कि मुर्दे सुनते नहीं, कब्रों वाले नहीं सुनते आम हालात में, उस पर भी हम ईमान लाते हैं। अब जो बंदा कहता है कि भाई सुन लेते हैं लेकिन जवाब नहीं देते, तो जो तुम सुन लैन का क्या है, तो फिर उन्होंने मतलब क्यों अजर से मामूल कर रहे हो, पर थोड़ा जवाब देने की भी थोड़ी उनको इजाजत दे दो यार, इतनी कंजूसी करने की क्या जरूरत है, आपसे उनको सुनने की इजाजत दे रहे हो, जवाब दे रहे में क्या प्रॉब्लम है। तो कहने का ऐसे मतलब ऐसे ही ये दलील, ऐसे बस बात बयान करते हैं, साथ दलील नहीं देते। कहीं को मैंने सुना है हालांकि अरब है शियूख, बात बस अच्छा कह देंगे, छोड़ें सुनते छोड़ें हैं इस जी, बात, छोड़ें सामने से इस दलील बात नहीं देंगे। को, छोड़ें मेरे भाई इस बात को छोड़ें, मैं आपको ना वो हमारी बात तो अल्हम्दुलिल्लाह आके सलफ सालहीन पे रुकती है, ये कुरान की आयत भी है इन्नकला तुस्मिल मौता वला मन फिल कुबूर नंबर 1, ये जूतों के सुनने वाली आवाज, जूतों की आवाज सुनने वाली आहट सुनने वाली रिवायत भी है, सहाबा का सारा जमाना गुजर गया, कब्रों वालों के सुनने के बारे में या उनके कब्र पे जाके कुछ भी बोला जाए तो वो सुनते हैं, सहाबा से, खुलफा राशिदीन से, आइम्मा मुहद्दिसीन ताबईन से कोल लेके आए कि उन्होंने बुखारी की इस हदीस का ये माना समझाओ, तो मैं अपने सारे अल्फाज वापस ले लूँ। तो भाई हमारी तो हम कहते हैं कि जिस माना में इख्तलाफ हो गया, कि एक शुबा पैदा हो गया कि कुरान मजीद की आयत में है कि आप कब्रों वालों को नहीं सुना सकते, सही बुखारी में हदीस में आ गया, तो अब इसका माना मुहद्दिसीन ने क्या समझा है, तो क्या सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन में से किसी शख्स का ये इतिकाद था कि सलाम करते हैं वो सुनता भी है जवाब देता है ये नहीं देता, किसी सहाबी का ऐसा कौल मौजूद है तो ले आए सही सनद के साथ, तो कम अज कम मैं कहूँ कि यार मेरे इलम में गलती थी, मरफू कोई हदीस तो इस माना में मेरे इलम में नहीं है, और सलफ का कोई कौल भी हमने ना पढ़ा है ना सुना है, तो फिर मामला इधर ही खत्म हो जाता है। कभी सलफ सालहीन ने इस गहराई में इस गैबियात के अंदर इस तकल्लुक में नहीं गए, तो आप क्यों कहते हैं भाई सुन लेते हैं जवाब नहीं देते, जवाब देने में क्या प्रॉब्लम है, और जवाब भी देने दो उनको, क्यों जवाब देने पर पाबंदी लगा रहे, ठीक है जवाब देने पर पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कौन सी पाबंदी लगाई, सुनने पर पाबंदी नहीं है तो जवाब दे रहे, तो बहरहाल कोई दलील नहीं है इस पर, ला हुज्जत लहुम फी ज़ालिक, ठीक हो गया जी। हाँ काफी जी सेशन लंबा हो गया, सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुक।